Namaste. Hello and welcome to Kali Rang. This is Simran Kumar, your tarot card reader and holistic life coach. And today, it's a very, very beautiful day. It's a very, very auspicious day. And, you know, I was getting this channel message divinely from Sai Baba to do a reading about him. So I am going to be channeling messages from Sai Baba. And I'll tell you honestly, पता है जब भी मैं reading करती हूँ, I always tell all of you that मैं बहुत channeling करके बहुत ज़्यादा highly intuitively जो मुझे feel हो रहा होता है उस चीज़ के लिए I make the video because somewhere I feel that वो message आप लोगों तक पहुँचना ज़रूरी होता है and that's what spirit guides, angels, gods, everyone, you know, that's what they direct towards the readings as well. And आज कुछ ऐसा ही हुआ and I'll tell you something, मतलब when Sai Baba stepped into my life now as a spirit guide, that time मैं उनकी पूजा नहीं कर रही थी but actually मैं वो खुद आए you know into my life, यानी कि one of my friends like उनको message आया, वो भी बहुत बड़े channeler है, तो he got a message that you know Sai Baba wants to come home, you know he wants him to gift me Sai Baba and उन्होंने किया okay. एंड उस टाइम पर व्हेन आई रिसीव्ड इट, जब मैंने उनको देखा तो मेरे को एक बहुत बिजार कनेक्शन उनके साथ फील हुआ एंड मेरे को ऐसे लगा लाइक आई हैव टू एक्सप्लोर मोर योर, यू नो दैट सॉर्ट ऑफ अ थिंग. एंड मेरी एक और फ्रेंड से मेरी बात हुई उस टाइम पर, तो यू नो शी टोल्ड मी दैट साई बाबा यू नो हैज entered your life, so somewhere there is a need for simplicity, somewhere there is a need to simplify things, yani ki jab life bahut complicated ho jati hai, so Sai Baba and his teachings were always very simple, you know, were always very deep, so you know that sort of a thing started playing out in my life, you know. And maine aapke liye rakhi bhi hai idol, you know, jinse maine connect kiya, so that is him, you can take his blessings also, okay. And I'm sure you will connect to the energy that I'm trying to, you know, create here today as well. And so you know, getting started with the reading. So we're going to actually see ke Sai Baba ko kya messages dena chahte hain, kya aapko batana chahte hain. And aaj 4 groups hone wale hain reading mein. And you know, jab maine Sai Baba ke bare mein aur zyada jana padha, to mujhe bahut achhi lagi unki ideologies, philosophies and you know jo wo preach karte the na, so meko ekdam se all of a sudden out of nowhere I started getting this immense pull towards him. Matlab unka naam mujhe bar bar dikhna shuru ho gaya apne samne, jaise ki koi bula raha hai, jaise ki koi pull kar raha hai is energy ke towards meko, theek hai. And I kept learning, reading more about him and it was such a powerful energy, such a powerful force, you know. So he was a Sufi saint, you know, and उनका लाइफ का मोटो ये था, यू नो, लोगों की मदद करना, हेल्प करना. वो यू नो उनको फकीर बाबा या सदगुरु जैसे लोग देखते थे एंड वो उन्होंने कभी डिफाइन नहीं किया कि वो हिंदू थे या मुस्लिम थे. तो ही यूज़ टू नॉट बिलीव इन कास्ट एंड एवरीथिंग, कोई डिफ्रेंशिएट नहीं करते थे. उनका यू नो मोटो वॉज यूनिफाइंग पीपल, यूनिटी रखना लोगों के बीच में एंड टू एक्चुअली प्रीच लव, कंपैशन टू पीपल, यू नो फॉरगिवनेस, सेल्फ रियलाइजेशन उनकी लाइफ का मोटो था जो वो दूसरों को भी सिखाते थे. एंड यू नो देयर इज दिस बुक, यू नो अगर आप साई बाबा से कनेक्टेड हो या आपने सुना होगा, एक बहुत उनकी पावरफुल बुक है उनकी लाइफ के बारे में, उनकी पूरी स्टोरीज, उनके डॉक्यूमेंटेशन, यू नो जो हुआ था उनकी लाइफ के अंदर, जो मिरेकल्स लोगों ने एक्सपीरियंस करे, एवरीथिंग, यू नो बेसिकली लाइफ को कैसे जीते, प्रिंसिपल्स, ऑल दीज थिंग्स इन साई सच चरित्र. एंड इट इज सेट दैट जो भी यू नो ये बुक एक प्योर इंटेंशन के साथ पढ़ता है इन वन वीक, यू नो थर्सडे टू थर्सडे ये बुक को रखकर, कोई इंटेंशन उनके मन में हो या कोई यू नो विश उनकी हो और फिर वो उस बुक को पढ़ते हैं, तो बाबा डज दैट मिरेकल्स ऑफ फुलफिलिंग दोज थिंग्स ऑल्सो इन टू देयर लाइव्स. यू नो कोई ऑब्स्टिकल है तो हटा देते हैं एंड लिटरली वेरी फास्ट, मतलब कुछ मिरेकल होता है लोगों के साथ जो ये बुक पढ़ते हैं. दे एक्सपीरियंस दैट पावर ऑफ बाबा. दिस इज अ ब्लेसिंग दैट कम्स. सो मैंने कहा आपको, आप लोगों को भी बताऊं दैट यू गाइज कैन ऑल्सो डू दिस. यू कैन गो एंड रीड दिस. कोई रिलीजन मैटर नहीं करता है, कुछ भी नहीं मैटर करता है. एनी बडी आउट ऑफ यू कैन गो एंड रीड इट एंड यू गाइज कैन यू नो हैव दैट. वो अपनी जो एक यू नो अर्जी होती है या एक जो विश होती है वो भी बाबा को आप जाके बता सकते हो. कोई काम आपका बहुत अटका हुआ है या आप कोई चीज चाह रहे हो बहुत डीप
deeply, you know, that thing you can go and put it in front of him. क्या करना है क्या नहीं वो बाबा पे छोड़ दो, बट हम अपनी तरफ से एफर्ट्स लगाए वो बहुत जरूरी है, राइट? वो फुलफिल करना है या नहीं दैट्स अप टू हिम, बट येस अ लॉट ऑफ मिलियंस ऑफ यू नो मिरेकल्स हैव बीन डॉक्यूमेंटेड आफ्टर द रीडिंग ऑफ दिस बुक एंड आफ्टर कनेक्टिंग टू साई बाबा. Not just this is reason reading ke through hum ye bhi dekhenge that how can you connect to baba, what baba wants to say to you and aapke liye kya ritual ya kya guidance aati hai baba ki taraf se bhi. So I'm really excited today to do this reading. I hope you guys are too. So aaj you know jab bhi hum kuch bhi karenge, kuch bhi aap comment karenge, just first write om sai ram and uske baad ab apna comment drop karna. Main aap sabke comments padhungi, main aap sab se connect karungi comments ke through and I love all of you guys. चलिए शुरू करते हैं रीडिंग. एंड जो भी आपको यू नो ग्रुप सबसे ज्यादा अट्रैक्ट कर रहा है 1, 2, 3, 4 बाबा को पूछना आपके किस ग्रुप में आपके लिए मैसेजेस है. एक से ज्यादा भी देख सकते हो, दो भी देख सकते हो, जितने मर्जी देखने देखो, बट यस मेक श्योर कि आप अपनी इंट्यूशन से कनेक्ट करके बाबा से कनेक्ट करके उस चीज को देखो. आई एम श्योर यू विल गेट योर मैसेजेस देयर. लेट्स गेट स्टार्टेड. Hello and welcome to your reading. चलिए शुरू करते हैं. लेट्स सी बाबा आपको क्या मैसेजेस देना चाहते हैं, क्या गाइडेंस देना चाहते हैं, क्या बताना चाहते हैं आपकी लाइफ के बारे में वो. ओके, सो जस्ट कनेक्ट टू द एनर्जी योर. दीज आर द फोकल पॉइंट्स दैट वी विल बी पिकिंग अप फॉर योर रीडिंग. ओके, जस्ट थिंक अबाउट साई बाबा, दैट्स ऑल यू नीड टू डू. ओके, सो आई पिक्ड अप टू, आई विल बी शोइंग देम टू यू. Okay, so oh my god, we got 3. Okay, so I wanted to pick 2 but we've got 3. We'll be reading all of them. So focal point, miracle. Okay, love. All right, health. Okay, so even to get started with, I'm seeing here that you know you guys, your focal points here of group number 1 is that you guys are waiting for some sort of a miracle to happen in your life. This could be related to your love life, this could be related to your health. Okay, miracle hum kab chahte apni life ke andar, jab cheeze hamare accordingly nahi chal rahi, hum apna sab kuch de chuke hain, sab kuch try kar chuke hain lekin kuch bhi nahi ho raha hai, fir hum kya kehte hain, ab to kuch भगवान ही कर सकते हैं, अब तो कोई मिरेकल ही होगा तो कुछ होगा. तो इस सिचुएशन में आप कुछ इस तरीके की एनर्जीज आप लोगों की निकल कर आ रही है. लेट्स सी बाकी की रीडिंग क्या है, कार्ड्स उठाते हैं. ओके, आपकी करंट सिचुएशन देखते हैं पहले क्या है. एस ऑफ पेंटिकल्स. ओके, ऑलराइट, क्या चाह रहे हो, मोरालिटी. ठीक है, एंड लेट्स सी व्हाट्स कमिंग फॉर यू. Hold your vision. Okay. So सबसे पहले first of all यहाँ पे मेरे को दिख रहा है आप लोगों के लिए that आप लोग ना you guys आप लोगों की जिंदगी जैसे चेंज हो रही है, ट्रांसफॉर्म हो रही है, यू नो आप एक न्यू बिगनिंग में ऑलरेडी स्टेप इन कर गए हो, चाहे आप लोगों ने यू नो आप ये चीज चाहते हो या नहीं चाहते हो अपनी लाइफ में, बट दैट थिंग इज ऑलरेडी हैपनिंग इन योर लाइफ इज चेंजिंग ड्रास्टिकली. ओके, बट जो ये नए चेंजेस है ये बहुत इंटिमिडेटिंग हो सकता है आप लोगों के लिए. ओके, एंड जो पास्ट की सिचुएशंस है, जो पास्ट की एनर्जी है, वो जैसे कहीं ना कहीं मेरे को दिख रहा है दैट द पास्ट इज वेरी वेरी हार्ड फॉर यू टू गेट आउट ऑफ एंड टू लीव. ओके, तो ये चीज एक प्रॉब्लम हो सकती है जहां पर आपको बोला जा रहा है, जहां पर आपको लग रहा हो लाइफ के अंदर कि ये जो न्यू बिगनिंग है ये कैसी होगी, ये पॉसिबल है भी या नहीं, होएगी भी या नहीं, क्योंकि बीच में बहुत अटका हुआ मोमेंट मुझे फील हो रहा है आप लोगों के लिए. ठीक है, सो यहां पर एक ऐसी सिचुएशन बन सकती है कि कुछ लोग नए एनर्जीज में स्टेप इन हो गए हैं लेकिन पास्ट से डिस्कनेक्ट नहीं कर पा रहे, एंड कुछ लोग करना चाहते हैं नई न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं बट उनके लिए हो नहीं रही है वो न्यू बिगनिंग, एंड उनको लग रहा है दिस इज जस्ट बिकम इम्पॉसिबल अब हमारी लाइफ के अंदर. ठीक है, तो आपके लिए आपको बोला जा रहा है होल्ड योर विजन. ओके, दैट्स व्हाट यू नीड टू डू, बिकॉज इवन इफ इट्स टेकिंग टाइम थिंग्स विल वर्क आउट, जब होना है वो चीज होएगी, लेकिन आपको गिव अप नहीं करना है इस चीज के अंदर. अगर अटका हुआ मोमेंट भी है आपकी जिंदगी के अंदर, अगर वो न्यू बिगनिंग से आपको डर लग रहा है या फिर वो न्यू बिगनिंग नहीं हो रही है,
कोई बात नहीं, जस्ट वेट फॉर इट, यू नीड टू होल्ड योर विजन बिकॉज समथिंग इज अबाउट टू हैपन इन योर लाइफ. ओके, यहाँ पर मुझे कुछ लोगों के लिए दिख रहा है. एक तो आप लोगों में से आप लोग हेल्थ में सफर कर सक रहे होगे, ठीक है. हेल्थ के लिए जैसे आप चाह रहे हो हीलिंग आए आप लोगों के लिए, एक गुड हेल्थ से भगवान आपको ब्लेस करे. आप बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा हेल्थ वाइज सफर कर रहे हो. आई कैन सी दैट कुछ लोग फिजिकली कर रहे हैं, कुछ लोग मेंटली भी कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है. एंड कुछ लोगों की हेल्थ इसलिए खराब हो गई बिकॉज उनको शादी से रिलेटेड या फिर लव लाइफ से रिलेटेड बहुत ज़्यादा डीले ऑब्स्टिकल्स फेस करने पड़ रहे हैं. एंड वो लोग थक गए, आप लोग थक गए हो मैनिफेस्ट कर करके, आप लोग थक गए हो पूजा कर करके, चीज़ें कर करके. तो कहीं ना कहीं भगवान आपको बोल रहे हैं लाइक नाउ इट्स ओनली दैट यू फील एक मिरेकल ही होएगा तो कुछ होएगा, ठीक है. इस लेवल की चीज जैसे आप फेस कर चुके हो अब जाकर. ओके, सो लेट्स सी नाउ, लेट्स सी व्हाट्स कमिंग अप फॉर यू, ठीक है. सो सबसे पहले आप लोगों के लिए देखते हैं कि बाबा आपको क्या बोलना चाहते हैं, ठीक है, क्या गाइडेंस देना चाहते हैं. दैट्स व्हाट्स, लेट्स सी दैट फ्रॉम बाबाज. ओके, ऑलराइट. अलाइन योर लाइफ, व्हाट इज नॉट इन अलाइनमेंट. ओके, समथिंग नीड्स टू चेंज डेफिनेटली. देखो आपके लिए कार्ड्स ऐसे ही अब प्ले आउट होने शुरू होंगे बिकॉज रीडिंग्स गेट कनेक्टेड वेरी डीपली. ओके, सो लेट्स सी व्हाट डज बाबा वांट टू टेल यू और मैं सारी एक साथ बताऊंगी फिर आपको. कनेक्शन, ओके, ठीक है. देन यू हैव पैशन एंड प्लेजर. ओके, सेवर योर लाइफ. एंड द नेक्स्ट इज सेवन ऑफ स्क्रोल्स. ओके, सो दिस इज intricacies and industry. All right, now what does Baba want to say to you, okay, about this situation of yours. Baba aapko kya bolna chahte hai, let's see that. So first of all like I told you, या तो आप लोग change में step in हो गए हो और आप अपने past से अपने present को connect नहीं कर पा रहे हो, या change करना चाहते हो and आप कहीं ना कहीं डर के मारे नहीं वो कर पा रहे हो. यू आर नॉट एबल टू डू दैट. ओके, सो बाबा इज टेलिंग यू अलाइन योर लाइफ. आपकी लाइफ इज आउट ऑफ अलाइनमेंट एट द मोमेंट. कर कुछ और रहे हो, करना कुछ और चाहते हो, ठीक है, हो कुछ और रहा है, लाइक दैट. सो योर लाइफ इज नॉट अलाइंड. स्पेशली आई एम फीलिंग योर माइंड, योर थॉट्स आर नॉट अलाइंड विद वॉट यू वॉन्ट इन योर लाइफ. अंदर से आप चाहते हो एंजॉय करना, अंदर से आप चाहते हो किसी के साथ कनेक्शन बनना, बट क्या आपका वो डर आपको वो अलाइनमेंट में लेके नहीं आने दे रहा, या क्या आपके वो पास्ट के फियर्स आपको आउट ऑफ अलाइनमेंट क्रिएट कर रहे हैं, वो अलाइनमेंट की इश्यू क्रिएट कर रहे हैं आपकी लाइफ में. यू नीड टू अंडरस्टैंड, यू नीड टू बी वेरी कॉन्शियस ऑफ वॉट योर थॉट्स आर एंड वॉट आर यू एक्चुअली वॉन्टिंग इन योर लाइफ, बिकॉज आई सी योर डिस्कनेक्ट देयर हैपन इन टू योर लाइफ. ओके, एंड बाबा इज टेलिंग यू दैट आप जो ये लव की वेट कर रहे हो, एक जो एक हार्मनी की वेट कर रहे हो अपनी लाइफ के अंदर, दिस विल हैपन इन योर लाइफ. यू नीड नॉट वरी. अगर आप लोगों को अंदर से एक एक वो पुल होता है, एक बहुत स्ट्रांग एनर्जी कॉल्स आउट टू यू कि समबडी इज मेड फॉर मी, देर इज समवन आउट देयर फॉर मी, लेकिन कहीं नाम और निशान नहीं दिखता इस पर्सन का, इस पर्सन के आने का आपकी लाइफ के अंदर, तो बाबा बोल रहे वेट, इट विल हैपन इन योर लाइफ. बट पहले अपनी लाइफ को अलाइनमेंट में लेकर आओ, पहले इस न्यू बिगनिंग की एनर्जी में अच्छे से स्टेप इन हो जाओ. देर इज समबडी आउट देर फॉर यू, देर इज समबडी जिसके लिए आप वेट कर रहे हो, वो है, एक इंसान एग्जिस्ट कर रहा है आपके लिए, ठीक है, लाइक दैट. एंड वी हैव पैशन एंड प्लेजर. सो बाबा इज सेइंग देर इज अ नीड टू लाइटन द एनर्जी हियर. यू गाइज आर वेरी वेरी स्ट्रेस्ड, वेरी वेरी अपसेट इस एक्सटेंट तक कि आप लोगों की हेल्थ इस वजह से भी खराब हो रही होगी, ये सब सोच सोच के, ये सब स्ट्रेस लेके, परेशानी में रह रहे के. आई एम सींग दैट फॉर यू गाइज. सो बाबा इज सेइंग देर इज अ नीड टू हैव fun in your life. Okay, you have completely forgotten how to go with the flow, how to enjoy the moment. It's like agar aap kahin par chale bhi gaye ho, kisi party mein ho ya kisi aisi jagah par ho jahan par aap enjoy kar sakte ho, wahan par bhi jaise aap yahi sab baith ke sochte rehte ho, theek hai, aap us moment ko bhool jate ho. Us moment mein kya aap enjoy kar sakte ho, kya le sakte ho life se, wo aap completely bhool jate ho, theek hai. So Baba Singh, keep holding on your vision but start enjoying your life as well, because jo hona hai at the right time you will get this also, लेकिन बिना अलाइनमेंट के नॉट पॉसिबल. ओके,
The next thing Baba is saying to you is that he sees your hard work. He sees how much effort you're putting into the things that you're doing apni life ke andar. Baba dekh rahe hain aap logo ko and dekho, jabhi bhi hum karam karte hain, jabhi bhi hum apne mehnat karte hain, hum apne efforts kahin dalte hain, to uska phal zarur milta hai hume apni life ke andar. You definitely will reap the rewards of what you are sowing. But wo rewards kab aayenge, wo Baba ke upar chhod do. Us cheez ke bare mein stress mat lo. And aap logo ke liye mereko bahut importantly feel हो रहा है, जैसे लाइफ को उस मोमेंट में भी जीने की बहुत ज्यादा जरूरत है. ठीक है. एंड आप लोग ना स्पेशली एफर्मेशंस प्रैक्टिस किया करो, बिकॉज आपके थॉट्स अलाइन नहीं होते हैं. आपका जो सबकॉन्शियस माइंड है या आपका जो अनकॉन्शियस माइंड है, उसके अंदर ऐसी चीजें हैं यू नो जो आपको डिसअलाइन कर रही है आपके पर्पज के साथ, जो आप चीजें चाह रहे हो. सो स्टार्ट डूइंग एफर्मेशंस ऑन एवरी डे बेसिस एंड दिस विल रियली रियली हेल्प यू इन योर लाइफ. ओके. मुझे बाबा की ना सीक्रेट फायर, जो उनकी फायर होती है ना, उसकी भी याद आ रही है. वी हैव लॉट ऑफ फायर एनर्जी हियर ऑल्सो एंड हियर ऑल्सो एंड इवन इन द न्यू बिगनिंग्स. तो जैसे आपको बोला जा रहा है, जो भी आपके फियर्स है, जो भी आपके डर है, जो भी आपके कुछ कार्मिक इम्बैलेंसेस है, उसको जैसे आपको रिलीज करना है सेक्रेट फायर में. ठीक है. उसके अंदर यू हैव टू जस्ट रिलीज इट टू बाबा. यू हैव टू कम्प्लीटली लेट इट गो एंड सरेंडर, बिकॉज आई एम सीइंग यू कैरिंग सम थिंग्स फ्रॉम योर पास्ट विच आर स्टिल देयर विद यू एंड यू नीड टू रिलीज दैट. बाबा इज सेइंग दैट टू यू. उन चीजों को सरेंडर करके ना उस धुनी में जला दो. यू नो वो चीज मेरे को आप लोगों के लिए दिख रही है यहाँ पर. ओके. चलिए लेट्स सी दैट स्पिरिचुअली आप लोगों की लाइफ के अंदर क्या हो रहा है. ओके. दिस इज फॉर दैट रियलाइजेशन नंबर 3. ओके. ब्यूटिफुल कार्ड, ब्यूटिफुल कार्ड. आई कंप्लीटली अंडरस्टैंड. एंड द आर्ट्स. ओके. सो स्पिरिचुअली आप लोगों के लिए क्या हो रहा है. आप लोगों में बहुत ज्यादा ना रियलाइजेशन हिट हो रही होंगी, एपिफेनीज हो रही होंगी आप लोगों को लाइफ को लेकर, दैट जो हम कर रहे हैं दिस इज नॉट व्हाट वी आर सपोज टू डू. हमें एक नए डायरेक्शन में हेड करना है, हमें एक नई चीज ट्राई करनी है. इट कुड इवन बी दैट आप लोगों की कोई आर्टिस्टिक साइड या समथिंग दैट यू यूज टू डू पहले एंड यू नो बीच में आपने उस चीज पे फोकस नहीं किया, वो एकदम से आपको कॉल आउट कर रही है, आपको बुला रही है. लाइक ऑल ऑफ अ सडन यू फील लाइक डांसिंग अगेन, ऑल ऑफ अ सडन यू फील लाइक ज्वाइनिंग द थिएटर, और यू नो ऑल ऑफ अ सडन यू फील कनेक्टेड टू म्यूजिक, पेंटिंग, आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स, और DIYing, ओके, क्रिएटिंग समथिंग, गोइंग आउट, एंजॉयिंग योरसेल्फ, ओके, एनीथिंग. बट येस आई एम सीइंग दैट देर इज ऑल, एकदम से आपको मन करेगा कि मैं ये काम करूं, मैं कुछ कनेक्ट करूं. एंड दैट इज बाबा ट्राइंग टू टेल यू टू एंजॉय योर लाइफ एंड टू हैव फन एज वेल. सो आपके अंदर एक रियलाइजेशन हो रही होगी दैट आप एक क्रॉस रोड्स पे खड़े हो अपनी लाइफ के अंदर, वो मुझे दिख रहा है. ठीक है. ना आप कंप्लीटली नई चीज में स्टेप इन हुए हो, ना आप कंप्लीटली पास्ट के अंदर हो, आप उस रोड के बीच में कहीं खड़े हो एंड यू आर फीलिंग अ लिटल लॉस्ट, यू आर फीलिंग अ लिटल यू नो ओवरवेलम्ड बाय व्हाटएवर इज हैपनिंग, कि व्हाट एम आई सपोज to do, is it the past, is it the future, where am I heading, what am I taking with me from the past, kya mera past past mein reh gaya, kya wahi sab kuch khatam ho gaya hai, nayi cheezon mein kya hai, matlab aap apne aap ko bahut questions pooch rahe hoge एंड आपको बहुत रियलाइजेशंस हिट हो रही होंगी. आपको एक जिंदगी को एक बहुत नए तरीके से जीने का मन कर रहा होगा और इंस्टिगेट करवाया जा रहा है बाय द यूनिवर्स. ये मुझे दिख रहा है आप लोगों के लिए. ठीक है. लेट्स सी ब्लेसिंग क्या आ रही है आप लोगों के लिए. आई आस्क बाबा डेफिनेटली यू नो भगवान गॉड्स वेन एवर दे कम इन आर लाइफ एंड वेन एवर दे यू नो देर एनर्जीज गेट एक्टिवेटेड, दे डोंट गो विदाउट ब्लेसिंग्स. बी इट टूडे बी इट टूमोरो, दे विल ऑलवेज गिव यू समथिंग एंड गो, दे विल ऑलवेज ब्लेस यू विद समथिंग. सो लेट्स सी वॉट इज दैट ब्लेसिंग फॉर यू दैट बाबा वॉन्ट्स टू गिव यू. एंड यू हैव द सन. वाओ, हाउ वेरी ब्यूटिफुल. ओके. यू हैव द सन and you have the truth. Wow. Okay, so the sun and the truth here tell me that agar aapko lag raha ho that aapki life mein koi imbalance hai, यूनिवर्स जस्टिस नहीं कर रहा है आप लोगों के साथ, या जो आप डिजर्व करते हो वो आपको नहीं मिल रहा है, तो वो चीज होगी. ओके. किसी चीज के बारे में आप ट्रुथ पता लगाना चाहते थे, किसी चीज की सच्चाई आप देखना चाहते थे, तो वो आप लोगों के सामने आएगी.
एंड स्केल्स विल गेट बैलेंस्ड, कर्मा विल गेट बैलेंस्ड. आपने अच्छे कर्म किए हैं, आपको उसका फल मिलेगा. ठीक है. एंड सन, जब हम ब्लेसिंग मांगते हैं एंड सन की एनर्जी निकल कर आती है, देर इज नो बेटर ब्लेसिंग देन दैट, बिकॉज सन अप होल्ड्स द एनर्जी ऑफ अबंडेंस इन इट्स लाइफ. सो आई एम सीइंग अबंडेंस कम टू यू. आई कैन अंडरस्टैंड कि ये चेंज इतना इंटिमिडेटिंग क्यों है आप लोगों के लिए, बिकॉज बहुत बड़ा मैसिव चेंज है आप लोगों की लाइफ के अंदर. डेफिनेटली जहां से आप आ रहे हो और जहां आप जा रहे हो, दे आर कंप्लीटली टू डिफरेंट प्लेसेज, एंड दैट्स वाई दैट फियर कुड हैव बीन देयर इनसाइड ऑफ यू. ओके, आई एम सीइंग अबंडेंस कम टू यू. लिटरली मेरे को यहाँ पे फर्टिलिटी बहुत ज्यादा स्ट्रांग दिख रही है. जो लोग स्पेशली बेबीज चाह रहे थे अपनी लाइफ के अंदर, अपनी फैमिली को ग्रो करना चाह रहे थे, आप लोगों की जैसे लाइफ के अंदर दिस थिंग इज गोइंग टू कम. ओके, आई एम सीइंग अबंडेंस कम टू यू इन लिटरल टर्म्स, इन टर्म्स ऑफ मनी, इन टर्म्स ऑफ योर एफर्ट्स, दैट आपने किसी चीज के अंदर एफर्ट लगाए. सक्सेस में, एजुकेशन में भी हो सकता है, मैरिज से रिलेटेड हो सकता है ये चीज. गुड न्यूज आ रही हो आपकी लाइफ के अंदर. सो येस, डेफिनेटली. एंड ब्लूम, लाइक यू नो, आप ब्लूम हो रहे हो, आपकी आइडेंटिटी जैसे बाहर निकल कर आएगी. फेम भी दिख रहा है मुझे यहाँ पर लोगों के लिए, जिनके यू नो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स है, या आप लोग कुछ क्रिएटिव एंडेवर्स के साथ जुड़े हुए हो, अपना कुछ मार्क क्रिएट करने की कोशिश करो. आई एम सीइंग फेम कम टू यू, रिकॉग्निशन कम टू यू पीपल. ओके, म्यूजिक इंडस्ट्री से जो लोग जुड़े हुए हैं, आप लोगों के लिए भी बहुत गुड न्यूज आ रही है इन टर्म्स ऑफ दिस. आई कैन सी दैट. एंड स्पेशली पीपल जो कुछ लिख रहे हैं, या ऑथर्स, राइटर्स, यू नो दैट सॉर्ट ऑफ थिंग, आई एम लिटरली सीइंग अ लॉट ऑफ अबंडेंट ब्लेसिंग्स कमिंग टू यू. इवन कम्युनिकेशन कम टू यू, वेरी इंपॉर्टेंट कम्युनिकेशन कम टू यू फ्रॉम समबडी. ओके, सो माई गॉड, ब्यूटिफुल गॉर्जियस ब्लेसिंग्स बाबा इज ब्रिंगिंग इन इनटू योर लाइफ. ओके, नाउ लेट्स सी व्हाट इज योर ट्रू पोटेंशियल. मैंने बाबा को पूछा कि प्लीज आप यू नो सबको बताइए उनका ट्रू पोटेंशियल क्या, ताकि वो अपने आपको वहां देखे एंड फिर वहां तक जा सके. क्योंकि जब हमें पता ही नहीं होगा व्हाट आर वी केपेबल ऑफ, हाउ विल यू अचीव दैट इन योर लाइफ, राइट? सो लेट्स सी व्हाट इज दैट फॉर यू. माई गॉड, इंडिपेंडेंट, गॉर्जियस, गॉर्जियस एनर्जी. ओके, your independence is a foundation for your strength and success. What did I just tell you? It is just that this new energy, this new chapter is all about you. It's all about your growth. It is all about your independence, you stepping up to your powers and becoming this bold, courageous person. And finally वो सारी दुनिया जैसे देखेगी, आपके आस पास के लोग देखेंगे, आप देखोगे कि आप किस चीज में ट्रांसफॉर्म हो गए. ओके, दैट थिंग. एंड ये आपकी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है, आपकी इंडिपेंडेंस. दिस इज द एक्चुअल थिंग दैट विल लीड टू योर सक्सेस. ओके, एंड इस चीज के अंदर ये आपका ट्रू पोटेंशियल है. मेरे को दिख रहा है दैट यू डोंट नीड एनीबॉडी एल्स. ग्रुप नंबर वन, आप जो क्रेव कर रहे हो अपनी लाइफ के अंदर, वो क्रेविंग आपको जरूरत ही नहीं है. आप खुद में इनफ हो, आप खुद में सब कुछ हो. आप खुद अपनी वेल्थ क्रिएट कर सकते हो, आप खुद अपनी पावर्स क्रिएट कर सकते हो, आप खुद यू नो चीजें अपनी लाइफ में लेकर आ सकते हो. यू डोंट नीड एनीबॉडी एल्स टू डू दैट. एंड अगर आपके अंदर ये चीज है दैट यू नीड समबडी एल्स फॉर योर स्टेबिलिटी, यू नीड समबडी एल्स फॉर योर सक्सेस, देन यू नो बाबा इज सेइंग नो यू डोंट. यू आर इनफ ऑन योर ओन. आपको किसी की भी जरूरत नहीं है. आपका ट्रू पोटेंशियल इज, इनफैक्ट आप ऐसे बन सकते हो कि आप दूसरे लोगों की मदद करो. आप ऐसे बन सकते हो कि आप जाकर दूसरे लोगों को सपोर्ट करो एंड उनके सक्सेस में उनकी हेल्प करो. इतने पावरफुल हो आप, इस चीज को याद रखना. ओके, चलो नाउ लेट्स सी दैट व्हाट डज बाबा वांट यू टू नो. क्या गाइडेंस वो आपको देना चाहते हैं? ओके, लेट्स सी दैट. सरेंडर कंपैरिजंस विद अदर पीपल. ओके, यस. ओके, सेल्फ वर्थ इश्यूज दिख रहे हैं मुझे इस ग्रुप के लिए. डेफिनेटली कि इसने इतना अचीव कर लिया अपनी लाइफ में, मेरा क्यों नहीं हुआ, या आई एम नॉट दैट केपेबल कि मैं ऐसा कुछ कर पाऊँ अपनी जिंदगी के अंदर. मैं अकेले कुछ नहीं कर सकता या कर सकती. स्पेशली वन चैनल मैसेज उन लोगों के लिए जो अपने पार्टनर से अलग हो गए, या जिनका डिवोर्स हो गया है, या जो बहुत लेट तक अपनी लाइफ में सिंगल है, उन लोगों के लिए स्पेशल मैसेज आ रहा है दैट आप लोगों को लगता होगा लाइक यू नीड स्टेबिलिटी एंड दैट ओनली अ पार्टनर कैन प्रोवाइड यू. तो नहीं, बाबा बोल रहे नहीं. एंड
don't compare yourself to other people. Keep your eyes trained on yourself. Focus on your own strength, attractiveness and power. Attractiveness, कुछ लोग यहाँ पर beauty को अपनी compare करते हैं, अपनी physical body को दूसरों से compare करते हैं. Yes, कुछ लोगों को अपनी looks को लेके, अपनी body को लेके कुछ issues है and आप लोगों को फिर कम powerful feel होना शुरू हो जाता है. आप intimidate हो जाते हो दूसरे लोगों से, ठीक है? तो ऐसे नहीं करना है आप लोगों को, बिल्कुल भी नहीं. सिर्फ अपना comparison अपने साथ, अपने past के साथ और किसी के साथ नहीं. बाबा saying that to you, okay? अपनी स्ट्रेंथ पे फोकस करो. मुझे यहाँ पर आप लोगों को, आप लोग ना वीक हो सकते हो, आप लोग बार बार वीक पड़ जाते होगे अपनी लाइफ के अंदर, बट आपके अंदर तो इतनी स्ट्रेंथ है ग्रुप नंबर वन दैट आप दूसरों को दे सको वो स्ट्रेंथ. तो बाबा आपको दिखा रहे, आपकी ट्रू पोटेंशियल बता रहे दैट यू आर सो स्ट्रांग, यू आर सो पावरफुल. डोंट एवर फील वीक, डोंट एवर फील लेस देन एनीवन. एंड वो तब होता है जब आप कंपेयर कर रहे हो, तो डोंट डू दैट कंपैरिजंस, बिल्कुल भी नहीं करना आपको. वर्क ऑन योर ओन पावर्स, work on your own power in your life, okay? Becoming bold, yeah, you have to work on that, okay? Now let's see what is your master card. This is the master card, this is Sai Baba's card for you. Let's see what is he saying. My god, he says crush negativity. I'm seeing that for you guys, okay? Like आप लोगों को लगता होगा कि अगर कोई रिश्ते रिजेक्ट हो गए हैं या हमारी हेल्थ में कोई प्रॉब्लम है या यू नो कुछ भी ऐसा प्रॉब्लम है, तो आप अपने आप को जैसे ब्लेम करना शुरू कर देते होगे, ठीक है? आप लोगों की शादी नहीं हो रही या लेट होता जा रहा है चीज़ों को लेकर, या आपके लव लाइफ में लोग आपको धोखा दे के चले जाते हैं, या आप लोगों के रिलेशनशिप्स टूट जाते हैं, तो आप ना हर चीज़ अपने ऊपर ले लेते हो. दैट यू आर नॉट सपोज टू डू, ठीक है? दैट इज what Baba is saying to you here. ये जो आपकी negativity है ना, इसको हटाना है अपनी life से अंदर. Do not allow negative thoughts to live in your mind. मैंने आपको बोला ना, यहाँ पर mind को लेके कुछ problem है, यहाँ पर mental health issues हो सकते हैं लोगों को, physical issues भी हो सकते हैं, लेकिन आपकी life जैसे alignment पे नहीं है, आपके thoughts आपकी reality से aligned नहीं है. चाहते कुछ और हो, और अगर चाहते बहुत पॉजिटिव चीजें हो, अबंडेंट चीजें, और सोच नेगेटिव रहे हो, कहाँ से होगा वो आपकी लाइफ के अंदर? दैट वॉन्ट हैपन. जस्ट फॉर 2020, 2020 कुड बी अ नंबर फॉर यू दैट यू गाइस कुड सी. और एकदम से बाबा आपको दिखाए कि अलाइन योर थॉट्स, एकदम से बाबा आपको जैसे बोले कि सी व्हाट यू आर थिंकिंग, ठीक है? सो टेक नोट ऑफ दैट. जीरोज एंड टूज ऑल्सो साइन फॉर यू, बट 2020 एकदम दिखा मुझे आप लोगों के लिए. ओके, सो बिलीव इन बाबा एंड बी पॉजिटिव. यस, यहाँ पे पॉजिटिविटी की प्रॉब्लम हो रही है. आपका जैसे सोलर प्लेक्सस चक्र ब्लॉक्ड हो सकता है, ओके? एंड उस चीज की वजह से आपको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो रही होगी पॉजिटिव रहने में, कॉन्फिडेंट रहने में, खुश रहने में, ऑप्टिमिस्टिक रहने में, ठीक है? एंड कहीं ना कहीं जैसे कि आपकी लाइफ अलाइनमेंट में नहीं है, आपके चक्रास भी अलाइनमेंट में नहीं होंगे, तो आपको बहुत डिसबैलेंस्ड फील हो सकता है अपनी लाइफ के अंदर. सो ब्रिंग दैट इनटू अलाइनमेंट, दैट इज व्हाट बाबा इज सेइंग. एंड प्लीज कीप नो स्पेस फॉर नेगेटिविटी इन योर माइंड, ओके? कीप नो स्पेस फॉर नेगेटिविटी इन योर लाइफ. यू हैव सच अ ब्यूटिफुल एंड बिग डेस्टिनी, ओके? गो एंड अचीव दैट, गो एंड वर्क टूवर्ड्स दैट, बिकॉज दीज थॉट्स आर नॉट गोइंग टू क्रिएट एनीथिंग फॉर यू. एंड लेट मी टेल यू वन थिंग, मैं जो फाइनल मास्टर अब आपको यू नो एक वो चीज बताऊंगी कि कनेक्शन बाबा के साथ आप कैसे कनेक्ट कर सकते हो, बाबा क्या चाहते हैं आप लोगों से, आप क्या करो, उसके लिए जो मैंने बोल रखा था ना, दैट बोल ब्रोक जस्ट बिफोर आई स्टार्टेड ऑल द रीडिंग्स. एंड मैं पर्सनली इस चीज को बहुत ऑस्पिशियस मानती हूँ, ग्लास जब भी टूटता है, बिकॉज समथिंग हैपन्स बहुत अच्छा मेरी लाइफ के अंदर. एंड सिंस ये आज रीडिंग से पहले टूटा है, तो ये मैं सबको बोलूंगी, आप लोगों के लिए भी, दैट it was a very auspicious sign, okay? So I consider it like that, and you can also take it like that, okay? That's why I'm holding the chits in my hand now, and let's see that क्या बाबा आपको बताना चाहते हैं, एक चीज जो बाबा जिस तरीके से आपसे कनेक्ट करना चाहते हैं, ठीक है? So this is going to be miraculous for you guys, okay? Very very deep things are there and very deep messages, so let's see. Bhajan, okay? So Baba is saying that hear his bhajans, okay? उनके भजन सुना करो. स्पेशली आप में बहुत ज्यादा जब आपको नेगेटिव फील हो रहा हो, या एवरी डे मॉर्निंग ना बाबा के भजन सुनो और साथ में गाना शुरू कर दो, देखो आपकी एनर्जीज, आपकी फ्रीक्वेंसीज कैसे चेंज हो जाएगी. ऑल ऑफ अ सडन आपको शिफ्ट दिखेगा, ऑल ऑफ अ सडन आप में वो पॉजिटिविटी आनी शुरू हो जाएगी, स्पेशली आपकी हेल्थ को लेके आपको हेल्थ में एकदम से इंप्रूवमेंट्स दिखेंगे. आप जब ये करना शुरू करोगे ना, जस्ट इसको ना अपने घर में चला के छोड़ दो, या एंड साथ में बोलते भी रह सकते हो, ठीक है?
So definitely do that, okay? यस सो दैट वॉज योर रीडिंग ग्रुप नंबर वन. कैसी लगे जरूर बताना. पहले ओम साई राम कमेंट करना, उसके बाद यू कैन ड्रॉप इन योर कमेंट. आई विल बी कनेक्टेड टू यू थ्रू दैट. एंड थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग इन टुडे. आई लव ऑल ऑफ यू. आई एम सेंडिंग यू लॉट्स ऑफ ब्लेसिंग्स, लव एंड लाइट फ्रॉम शिरडी साई बाबा. आई होप आपके सारे काम बने. आई होप आपकी लाइफ में जो आप चाह रहे हो वो काम बने, वो चीजें होए एंड बाबा आपको ब्लेस करे. ओके सो थैंक यू सो मच फॉर joining in. I will see you next time. ग्रुप नंबर टू. हेलो एंड वेलकम टू योर रीडिंग. चलिए अगर आप इस ग्रुप की एनर्जी से कनेक्ट हुए, आप लोगों के लिए देखते हैं बाबा आपको क्या मैसेजेस देना चाहते हैं, क्या गाइडेंस देना चाहते हैं, क्या आपको बताना चाहते हैं गुड एंड बैड अबाउट योर लाइफ, ताकि आप उन चीजों को चेंज कर पाओ एंड अच्छे से लाइफ में आगे बढ़ पाओ. ओके लेट्स गेट स्टार्टेड. सो सबसे पहले देखते हैं दैट वॉट इज योर करंट एनर्जी. ओके क्वीन ऑफ कप्स. ओके एंड लेट इज सी दैट आप क्या चाह रहे हो. सो एग्जिस्टेंस. ओके एंड वॉट इज कमिंग अप फॉर यू. ब्रिंग लव इन टू द सिचुएशन. ऑल राइट न्यू मून इन एक्वेरियस. ऑलराइट सो सबसे पहले यू नो इवन बिफोर वी स्टार्ट द रीडिंग आई हैव सम चिट्स हियर एंड दैट इज गोइंग टू बी अलाइनिंग अस टू द मास्टर एनर्जीज. दीज आर द मास्टर एनर्जीज आई विल बी पिकिंग. ओके लेट्स सी व्हाट बाबा वांट्स टू से एंड फिर मैं आपको बताऊंगी आपकी रीडिंग के बारे में. सो लेट्स पिक टू चिट्स हियर. वी हैव वन एंड वी हैव टू. ओके ओ माई गॉड मिरेकल. ग्रुप नंबर वन ऑल्सो गॉट इट. ओके विच इज जस्ट वन चिट एंड यू गाइज गॉट इट. हीलिंग. वाओ ओके लाइक टू पिक वन मोर फॉर यू गाइज. ओके लेट मी सी. मैं वैसे दो ही सोच रही थी बट सिंस इट्स अ रिपीट आई वुड लाइक टू टेक वन मोर. ओके चेंज. वाओ ओके सो गाइज इफ यू डिड गेट अट्रैक्टेड टू ग्रुप नंबर वन आप वो भी जाके देख सकते हो. कीवर्ड्स बहुत सिमिलर है बट रीडिंग के कार्ड्स अलग स्टार्ट हुए हैं बट ठीक है यू कैन गो एंड सी दैट ऑल्सो. ठीक है ओके सो करेंटली गाइज आई एम सीइंग फॉर यू फॉर ग्रुप नंबर टू दैट आप लोग ना बहुत ज्यादा इमोशनल हो रहे होंगे अपनी लाइफ में. ऑल ऑफ अ सडन आपके इमोशंस बाहर निकल कर आ रहे हैं, बहुत ज्यादा रन कर रहे हैं. आप हो बहुत एक स्वीट एनर्जी के लोग हो, बहुत यू नो बहुत ज्यादा इमोशनल एनर्जी के लोग हो, बट आजकल कुछ ज्यादा ही आप लोगों के साथ ऐसा हो रहा होगा. कुछ ज्यादा ही आप लोगों को फीलिंग्स आउट ऑफ कंट्रोल जा रही होंगी एंड आप बहुत ज्यादा एनर्जी से कनेक्ट करोगे, बहुत ज्यादा सेंसिटिव फील करोगे, आपकी इंट्यूशंस बहुत स्ट्रांग हो गई होगी. राइट एंड आप बहुत एक कंपैशनेट गिविंग मोड में जैसे होता है ना, यू आर लाइक दैट. एंड आई एम इवन सीइंग योर लॉन्गिंग फॉर समथिंग. आप कुछ चाह रहे हो आपकी लाइफ के अंदर, एक डीप लेवल पर आप कुछ चाह रहे हो यूनिवर्स से. ओके एंड जैसे कि आप बैठ के ना यूनिवर्स से बात करते हो, तो ये जो मेरा ग्रुप है वो जैसे स्टार्स को देखता रहेगा या मून को देखता रहेगा. ओके आप जब नेचर की बात करते हैं, आपको ये सब देखना, इन सब चीजों से कनेक्ट करना बहुत अच्छा लगता होगा. ओके आप बाहर बैठ के मेडिटेशंस भी करते होगे, मैनिफेस्ट भी करते होगे चीजों को. पानी से आप लोगों का बहुत डीप कनेक्शन है, वाटर से. ठीक है एंड नाइट स्काई से लाइक लूनार एनर्जीज, मून साइकिल्स. ठीक है आपके भी जैसे मूड मून के जैसे साथ में चलते होंगे एंड बहुत डिफरेंट एनर्जी. आप लोगों का ऑरा बहुत यूनिक है, आप लोगों की एनर्जीज बहुत डिफरेंट है, आप लोग बहुत डिफरेंट हो. आप लोग अपने आसपास के लोग जैसे नहीं हो, नॉर्मल पीपल जैसे नहीं हो, बहुत अलग टाइप की एनर्जीज दिख रही है मुझे यहाँ पर. बहुत कनेक्टेड टू द यूनिवर्स. योर क्राउन चक्रा, योर थर्ड आई चक्रा इज वेरी एक्टिव गाइज. That's what I'm seeing for you, okay?
what's coming in for you, love. I'm seeing like a lot of your love is coming towards you. And when I say love, it is not just connected to your partner or something, but the world. Like the world will start seeing the real you. Jaise logo ke beech mein nazron mein aap aoge and they will start loving you for who you are. It's like jaise aap logo ko log janenge, and jaise wo janenge, they will start loving the person you are. That sort of a thing is coming up for you. Okay. इस ग्रुप के लिए मुझे जैसे दिख रहा है कि आप लोग बहुत ज़्यादा इस चीज़ के लिए कोई भी एफर्ट नहीं लगाते हो कि लोग मेरे बारे में सही समझे, सही सोचे, ये है वो. आप यू जस्ट बी यू, यू जस्ट बी योर यूनिक यू एंड पीपल आर गोइंग टू लव यू फॉर दिस. ओके, यू आर गोइंग टू सर्व अ हायर पर्पस. जैसे आपका एक पर्पस दिख रहा है मुझे डीप. आपका जैसे मेरे को दिख रहा है कि आप कुछ करने आए हो यहाँ पर, आप दूसरों को प्यार देने आए हो, यू नो, एंड उन लोगों से आपको मिलेगा दैट यू नो दैट लव, दैट कंपैशन, दैट एप्रिसिएशन. एंड यू हैव सो मच लव इन यू, ग्रुप नंबर टू, दैट यू कैन जस्ट पोर इट आउट एंड शेयर इट विद द वर्ल्ड, शेयर इट विद द यूनिवर्स. दैट्स लाइक वन ऑफ योर पर्पस इन योर लाइफ दैट यू आर हियर फॉर. ओके, जस्ट शेयरिंग योर ओन सेल्फ, योर ओन यूनिक सेल्फ विद अदर्स, बिकॉज दैट्स वॉट इज रिक्वायर्ड, दैट्स वॉट इज नीडेड. यू आर नीडेड. ओके, दैट्स सॉर्ट ऑफ अ थिंग आई एम सीइंग फॉर यू. यू गाइस कुड बी हीलर्स. Okay, you guys could be channelers, you guys could be very deeply rooted in spirituality. मैंने जैसे बोला मुझे बहुत spiritual vibes आ रहे हैं इस group से. आप लोग इन चीजों के अंदर हो सकते हो किसी भी हीलिंग मोडालिटी में, या आपका एक ऐसा टच हो सकता है, आप लोगों को रेकी आ सकती है, आप लोगों का ऐसा टच हो सकता है कि आप लोगों को हील कर दो, आप लोगों की एनर्जी हीलिंग है. That's what I'm saying. I'm feeling so tranquil, so beautiful, so good. My God, such a calm energy surrounding me at this moment. You guys, you know what calmness is. You know what peace of mind is. You know what happiness is. You know that inner deep realization होता है ना, वो आपको पता है. आप लोग जानते हो इसका true essence. बहुत deep group है मेरा ये जो second group है ना, very very deep. And let's see, मैं अपने groups भी बताती हूँ मैं कौन सा choose करूँगी, तो पता नहीं, देखते हैं. Reading wise तो मैं यही करती शायद, but देखते हैं आगे क्या आता है reading में. Okay, so let's see दैट क्या बाबा आपको बताना चाहते हैं, क्या आपकी लाइफ में ला रहे हैं, क्या होने वाला है, क्या गाइडेंस देना चाहते हैं बाबा आपको. ठीक है, क्रिएटिंग हेवन ऑन अर्थ, इट्स हैपनिंग, एंड यू माई फ्रेंड्स, यू आर अ पार्ट ऑफ दिस क्रिएशन. यस, प्लैनेट में बहुत एक एसेंशन चल रहा है, एनर्जीज में एलिवेशंस चल रहे हैं बहुत ज़्यादा. न्यू अर्थ क्रिएट हो रहा है, पुरानी आइडियोलॉजीज जैसे निकल के गिर रही है, फिनिश हो रही है, न्यू थॉट्स बन रहे हैं, न्यू जिंदगी को जीने का तरीका बन रहा है. आपने देखा होगा कितने हीलर्स, कितने लोग इन सब फील्ड्स में आ गए हैं, बिकॉज ये ऊपर से ही गाइडेंस आ रही है. यू नो, प्लैनेट एक बहुत ज़्यादा एक स्पिरिचुअल असेंशन से ग्रो कर रहा है, एंड वी ऑल आर नीडेड हियर, यू ऑल आर नीडेड हियर टू डू दिस. सो यू गाइज आर हेल्पिंग इन द क्रिएशन ऑफ ऑल दिस, क्रिएटिंग हेवन ऑन अर्थ. लाइक आई टोल्ड यू, यू कुड बी हीलर्स और यू कुड बी वेरी एक्टिवली इन टू सच वर्क्स, किसी तरीके की सर्विस, मदद करना, हेल्प करना एनिमल्स की, लोगों की. यू गाइज आर अ पार्ट ऑफ दिस मिशन. आई एम सीइंग दैट फॉर यू, विच इज लवली, एब्सोल्युटली. ओके, wow, you have emotional freedom, unicorns. It's like unicorns, they're so magical. It's almost like, it's like you will not believe it, or you, the people who don't believe in unicorns, right? So you believe in the impossible. You guys, okay, you believe in the impossible. आप लोग ऐसी चीजों में मानते हो जो बाकी लोग, आप जाकर उनको बताओगे ना कि आई बिलीव इन दिस, हाँ इसका क्या मतलब है, मैनिफेस्टेशन ये क्या होता है, यूनिवर्स से डाउनलोड कर लो इसका क्या मीनिंग है, एंड ही विल बी लाइक रहने दो, आई नो व्हाट इट मींस एंड आई बिलीव इन इट, दैट सॉर्ट ऑफ अ थिंग. ओके, सो यू गाइस नो व्हाट पावर्स आर. आप लोग तो बहुत कनेक्टेड हो यार यूनिवर्स से. इवन साई बाबा आई एम सीइंग एज पर अ मैटर ऑफ फैक्ट, आप इस ग्रुप में बहुत ऐसे लोग हैं जो बहुत डीपली साई बाबा से कनेक्ट करते होंगे. ठीक है, एंड नॉट जस्ट साई बाबा, यूनिवर्स से बहुत डीप लेवल पे आप लोगों का कनेक्शन होगा, एनिमल स्पिरिट से बहुत ज्यादा डीप लेवल का कनेक्शन होगा. बहुत वाइज सोल्स हो आप लोग, आप लोगों को देख के कोई फर्स्ट गो में बोलेगा नहीं, या बता नहीं पाएगा कि कितनी डेप्थ है आप लोगों के अंदर. ठीक है, दैट्स व्हाट आई एम सीइंग फॉर यू. All right, now let's see, like, और क्या बाबा बताना चाहते हैं, क्या गाइडेंस देना चाहते हैं आपको. रेनबो ब्लेसिंग्स,
क्या रीडिंग है, माय गॉड, अमेजिंग रीडिंग है ये तो. ब्लेसिंग्स आर शावरिंग योर लाइफ, माय गॉड. अभी मैंने ये ब्लेसिंग में नहीं पूछा तो आपकी ब्लेसिंग निकल कर आ गई है. सो योर लाइफ, इट्स लाइक ऑल द स्टारडस्ट मिरेकल्स, यू नो, manifestations and star energies. You guys could be a star seed. Light code activations दिख रहा है, जैसे भगवान यूनिवर्स आपके अंदर वो energies pour in करते जा रहे हो, और इतनी ज्यादा that they will start going out to other people as well now. आप दूसरों को चीजें दे पाओगे, इतनी ज्यादा आपके अंदर चीजें होंगी, इतनी ज्यादा आपके अंदर light होगी. Okay, ये चीज दिख रही है मुझे आप लोगों के लिए. Sands of time, six of scroll. Okay. It's just a matter of time and time is playing out. Time hamesha play out hota hi rehta hai, right? But mujhe jaise yahan par ye jo person hai na, he's like rolling his sleeves up. He's ready for action. He's just waiting for the right time. So just like that, aap log apne life ke andar apne efforts dal rahe ho, apni cheeze kar rahe ho. Even yahan par log rewards bhi actually mein unko milne shuru ho gaye honge life mein. Aapko dikh raha hoga that things are turning around for you, things are changing for you. जैसे change already हो रही है चीजें, healing हो रही है, miracles हो रहे होंगे. इस group ने अपनी life के अंदर miracles देखे होंगे. आपको दिख रहा होगा कि some crazy amount of things are happening in your life. जैसे blessings pour in हो रही है, जैसे कि आप ready हो, you're ready, आप अपना work डाल चुके हो, आप अपना effort कर रहे हो, and you know you're very confident कि आपको वो चीजें मिलेंगी life के अंदर, and you're just waiting for time, एक divine time का आप wait कर रहे हो जिंदगी के अंदर. दैट्स व्हाट आई एम सीइंग फॉर यू. ओके, दैट्स लवली, एब्सोल्युटली लवली. ओके, ओके, लेट्स सी दैट स्पिरिचुअल लेवल पर आप लोगों की लाइफ में क्या हो रहा है. ठीक है, लुक एट दैट, वाओ, थैंक यू साईं बाबा, थैंक यू सो मच. This is a space, and I told you guys, okay, मैं cards नहीं देखती हूँ आप लोगों की reading करने से पहले. Like I told you all, मुझे intuitions उसी time kick in करे, मुझे वो अच्छा लगता है. मैं पहले से नहीं actually reading देखती at all. Cards मैं pick करके रखती हूँ, नहीं तो time बहुत ज्यादा extend हो जाता है. ठीक है, but we have peace. I just told you this group knows what peace is. This group knows what it is like. You guys could be doing meditations, deep sadhanas. आप लोग किसी ना किसी ऐसी चीज से जुड़े हुए हो, स्पिरिचुअलिटी से कनेक्ट करके, जो आपको पीस देता है, जो आपको खुशी देता है. टर्बुलेंट सर्कमस्टांसेस में भी आपकी हिम्मत बनाए रखता है. सम काइंड ऑफ अ पावर इज वर्किंग विद यू, हायर पावर्स. ऐसे वो आपको अकेला नहीं छोड़ते हैं बिल्कुल भी. एंड वो जो आपके अंदर एक पीस है ना, जो आपके आपके फेस पे भी पीस होगा. जो ग्रुप नंबर टू है ना, आपका चेहरा अलग दिखता होगा, आपका ऑरा अलग होगा, यू नो, व्हाइटिश, पर्पलिश, ब्लूइश टाइप का ऑरा आप लोगों का होएगा. एंड आप लोगों का फेस अलग होता होगा. आपको कुछ लोग बोलते भी होंगे, जैसे यू नो, पीपल मस्ट बी टेलिंग यू कि तुम कुछ अलग हो, तुम्हारा ऑरा कुछ अलग है, तुम्हारे आसपास रह के कुछ अलग होता है, कुछ अलग फील होता है ऐसे. तो दिस ग्रुप इज वेरी कनेक्टेड टू दीज थिंग्स, टू स्पिरिचुअलिटीज, टू साधनास, टू योर डीपर लेवल ऑफ मेडिटेशन, एक्टिवेशन. एंड स्पिरिचुअल लेवल पर भी आप असेंड कर रहे हो. आपकी सोल बहुत कनेक्टेड है मास्टर्स के साथ और यूनिवर्स के साथ, वो मुझे दिख रहा है आप लोगों के लिए. ओके, फाइनेंसेस, वाओ, ठीक है. सो मुझे यहाँ पर दिख रहा है जो ये लोग ग्रुप वर्क कर रहे हैं, यू नो, स्पिरिचुअल लेवल पे क्या हो रहा है, आपके लिए फाइनेंसेस मैनिफेस्ट हो रहे हैं, आपके लिए मटीरियलिज्म इज गेटिंग मैनिफेस्टेड फॉर यू गाइज एट अ स्पिरिचुअल लेवल, बिकॉज ये स्पिरिचुअल एनर्जी मैंने चेक करी थी यहाँ पर. ठीक है, अगर आप लोग इस सेंस में अटके हुए थे, फॉर एग्जाम्पल, यू गाइज कुड बी हीलर्स, यू गाइज कुड बी रीडर्स, या किसी तरीके की हीलिंग मोडालिटी से कनेक्ट करो, लेकिन इतना आप पैसे नहीं कमा पा रहे हो उसके थ्रू, इतना आपको फाइनेंशियल स्टेबिलिटी नहीं आ रहा लाइफ के अंदर, या आप जो भी काम कर रहे हो आपको फाइनेंसेस को लेके इश्यूज हो सकते हैं, ब्लॉकेजेस हो सकते हैं. तो स्पिरिचुअल लेवल पर ये एनर्जीज क्या हो रही है, चेंज हो रही है. ओके, हीलिंग आ रही है आप लोगों के लिए, मिरेकल आ रहा है. मिरेकल क्या होता है, दैट आप एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हो एंड वहां पर वो चीज का आ जाना. और ये कौन लेकर आएगा, बाबा लेकर आएंगे आपकी लाइफ के अंदर, यूनिवर्स लेकर आएगा आपकी लाइफ के अंदर. ठीक है, सो यू कैन जस्ट एक्सपेक्ट एनीथिंग. दिल खोल के चीजें मांगो यूनिवर्स से, बिकॉज आपको नहीं सोचना है वो कैसे आएगा मेरी लाइफ के अंदर. जैसे मर्जी आए वो भगवान देखेंगे, लेकिन यस, आप लोग इतने पावरफुल मैनिफेस्टर्स हो दैट आपकी लाइफ में वो चीजें आ जाएंगी, आ सकती है. आप कुछ भी मैनिफेस्ट कर सकती हो. डोंट नीड टू वरी अबाउट हाउ, व्हेन, एवरीथिंग, व्हेन,
divine time. How? Universe will give it. Just ask for what you want. That's what I'm telling you, okay? All right. Now let's see that आप लोगों के लिए ब्लेसिंग क्या आ रही है. ब्लेसिंग देखना चाहूंगी मैं. ब्लेसिंग ऑलरेडी गाइडेंस में आ चुका है, तो आप सोचो आपकी लाइफ में क्या होने वाला है. ओके. ओ माय गॉड, फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स एंड लुक, वी हैव द फाइनेंसिस कार्ड एंड दीज आर टू डिफरेंट डेक्स कंप्लीटली. लाइक एक एक कार्ड है दोनों डेक के अंदर, और आप लोगों के लिए निकल कर आया है. माय माय, सो डेफिनेटली यू गाइज आर गोइंग टू गेट ब्लेसिंग्स रिलेटेड टू फाइनेंसिस, रिलेटेड टू मनी. अगर आप लोगों की लाइफ में स्टेबिलिटी नहीं थी, स्टेबिलिटी आएगी इस चीज पे. आपके नए प्रोजेक्ट्स आ सकते हैं, आपको नई चीजें मिल सकती है, आप नए लोगों से कनेक्ट करोगे, आपको हेल्प मिलेगी यूनिवर्स से, एंड आपके फाइनेंसिस क्या है ग्रो भी होंगे एंड स्टेबिलाइज होने शुरू हो जाएंगे. ठीक है, ये आपके लिए ब्लेसिंग आ रही है और बाबा ला रहे हैं आपके लिए. एंड स्पेशली आप लोग क्या करो, आपको 444 भी दिख रहा है क्या? हो सकता है एंजल्स भी वर्क कर रहे हैं आप लोगों के साथ. ठीक है, सो बाबा को बोलो आप एंड रीड द साई सच्चरित्र, पढ़ो एंड अपना इंटेंशन सेट करो. टेल हिम टू हेल्प यू एंड स्टार्ट डूइंग दिस. आई एम श्योर यू विल सी योर मिरेकल. आई एम श्योर बाबा विल ब्रिंग थिंग्स इन टू योर लाइफ एंड ओपन योर ऑब्स्टिकल्स दैट यू आर एक्सपीरियंसिंग इन टू योर लाइफ. कुछ लोगों के लिए चैनल मैसेज आ रहा है, जिससे एक टाइम पे ना आपकी आपका मनी ड्रॉअर, आपकी तिजोरी खाली हो गई. आई डोंट नो व्हाट डज दैट मीन हियर, बट इट कुड मीन दैट या तो चोरी हुई किसी तरीके की, कुछ कुछ धोखा हुआ पैसों को लेकर. आपके पैसे किसी और ने जैसे रख लिए, ले लिए, और आप लोगों के पास कुछ भी नहीं रहा. कंस्ट्रेंट्स हो गए, लॉस हो गया, या समथिंग लाइक दैट. ओके, सो finances are coming into your life. Okay, this is a very channeled message all of a sudden that came, but yes, that's what I'm telling you, that's what baba showed me. Okay, memories of love. Okay, in and this has come in a blessing, this has come in a blessing. कुछ चीजें आपकी पास्ट से वापस आ सकती हैं, कुछ लोग आपके पास से वापस आ सकते हैं ब्लेसिंग के तौर पे. और कुछ स्वीट मेमोरीज, कुछ ऐसी यादें, आप कोई ऐसी जगह चले जाओ, अपने पुराने घर या अपनी पुरानी सिटी, या आप अपनी कोई पुरानी चीजें देखो, समथिंग विल कनेक्ट टू यू ऑन अ वेरी डीप लेवल. कोई फोटोग्राफ या आपके कोई जैसे फैमिली ने कोई टाइम स्पेंड करा हो, कुछ तो ऐसा होगा आपके पास से कनेक्टेड विच विल होल्ड अ वेरी डीप सिग्निफिकेंस इन योर लाइफ. एंड ये ब्लेसिंग है तो कुछ होगा उस चीज से कनेक्टेड आपकी लाइफ के अंदर. समथिंग विल हैपन आपकी लाइफ से कनेक्टेड उस चीज को लेकर. ठीक है, कोई पर्सन या कोई चीज, वो मुझे आप लोगों के लिए ब्लेसिंग के तौर पर दिख रहा है. ओके, ऑल राइट. 666 भी दिख सकता है आप लोगों को, जो साइन है यूनिवर्स से दैट वी आर सेंडिंग इन मनी इन टू योर लाइफ. डोंट वरी. ओके, वन मोर साइन आई एम सीइंग फॉर यू. आप लोग ना दिया जलाओ, मेरे को ये दिख रहा है यहाँ पर. आप लोग ना दिया जलाओ लक्ष्मी माता के लिए. ओके, लक्ष्मी माता के सामने दिया जलाओ एंड प्रे टू हर दैट प्लीज सेंड मी फाइनेंसेस, प्लीज सेंड मी मनी. अगर आप लोगों को बहुत इश्यू हो रहा है तो डू दैट. ठीक है, एंड मुझे कुछ लोगों के लिए दिख रहा है दैट आपका कुछ पास से कनेक्शन होने वाला है. समथिंग इज गोइंग टू हैपन. बताना मुझे अगर ऐसा कुछ हो रहा है, चल रहा है, या होएगा आप लोगों के साथ, तो डू लेट मी नो. ओके, ओके, लेट्स सी व्हाट इज योर ट्रू हाईएस्ट पोटेंशियल. आई वांटेड टू फाइंड दिस आउट सो दैट हम जब भी अपने पोटेंशियल को जानते हैं इन ट्रू एसेंस, तभी तो हम उसको अचीव कर पाते हैं ना. दैट हम देखें कि हम किस चीज के केपेबल है, भगवान ने हमें किस चीज के केपेबल बनाया है, वो देखते हैं आप लोगों के लिए. ठीक है, सो दिस इज योर ट्रूएस्ट हाईएस्ट पोटेंशियल. ओके, लेट्स सी. हाई प्रीस्टेस, माय गॉड, लुक, जस्ट See how the entire reading comes together. Just आप खुद देख लो. ओके, यू हैव डिवाइन नॉलेज दैट कैन हेल्प अदर्स थ्रू योर स्पिरिचुअल टीचिंग्स. आई एम सो हैप्पी, आई एम सो हैप्पी फॉर दिस ग्रुप. आई एम सीरियसली टेलिंग यू, येस, आई वुड हैव चोजन दिस ग्रुप इफ आई वुड हैव चोजन इट. ओके, सो यू गाइज यू हैव एन ओल्ड सोल. आप लोग ओल्ड सोल्स हो, आपके अंदर डिवाइन, इतनी डिवाइन नॉलेज है, विजडम है, इतनी आप लोगों के अंदर डीप इंसाइट्स है. यू आर
so connected to the universe. You are so capable of teaching other people about the realities of life, about your, you know, things, universe, God, the deep essences of life, you know, वो उस टाइप की आपकी नॉलेज है. जैसे कि आप पास्ट लाइफ से इतनी सारी चीजें अपने साथ कैरी करके लाए हो, मेमोरीज ऑफ लव, यस, आप अपने पास्ट से बहुत चीजें कैरी फॉरवर्ड करके लाए हो इस लाइफ के अंदर. नॉट जस्ट वन पास्ट लाइफ, मेनी ऑफ देम. जैसे आप लोगों के लिए आपके आकाशिक रिकॉर्ड्स ओपन है, एक्सेसिबल है, मेडिटेशन के थ्रू आप डाउनलोड कर लेते हो और फिर आपके अंदर एक ऐसी नॉलेज आ जाती है जो आपको भी नहीं पता कहाँ से आ रही है, लेकिन कोई आपसे एक बार बात तो करे, एक बार आपसे कोई चीज तो कनेक्ट करके देखे, यू नो, स्पिरिचुअलिटी के थ्रू या डीपर नॉलेज के थ्रू आप ऐसी चीजें बोलोगे एंड बाद में खुद जाके सोचोगे कि ये कहाँ से आई चीज है, ये कैसे बोल दिया मैंने, यू नो. सो दैट इज योर सोल, दैट इज योर इनर नोइंग. यू जस्ट नो थिंग्स, यू आर जस्ट इंट्यूटिव. You are the queen of cups. I'm seeing that. Be it male, be it female, don't connect to that. But there's this feminine energy that is so active within you. Like, you know, that powerful feminine energy. So much of divine feminine energy. My God, she's so powerful. Even if it's a man, my God, you guys are highly intuitive and connected then, if that is the case, okay? Gorgeous. Gorgeous energies. Okay, so your truest potential is to actually become a spiritual leader of some sort, okay, and bring out your divine knowledge and help others through that. Gorgeous, gorgeous. Let's see, what does Baba want to say to you? Okay, guidance from Baba. Surrender negative thinking. Yes, this group could also have been attracted to group number one, so you guys can definitely go and see that if you want. Okay, you have control over your thoughts. When negative thoughts surface, say thank you for sharing and quickly refocus on positive affirmations. Wow. But group number two is one step ahead of group number one in their spiritual journeys, in their practices. Why I'm saying that? Because unke liye aaya tha ki abhi unko karna hai positive affirmations. Abhi kya unko apne negative thoughts ko control nahi kar pa rahe the. Lekin is group ka aisa nahi hai. आप लोग कंट्रोल करना जानते हो, लेकिन कभी कभी आपके दिमाग के अंदर कुछ चीजें पॉप आउट हो जाती होंगी, कुछ सिनारियोस क्रिएट हो जाते होंगे, कुछ नेगेटिविटीज आ जाती होंगी. आई एम सीइंग इट्स परफेक्टली नॉर्मल गाइस, इट्स परफेक्टली नॉर्मल टू हैव दैट, ठीक है. लेकिन उस चीज को बाबा क्या बोल रहे हैं, आप शिफ्ट कर लो जल्दी से अपना फोकस. से थैंक यू फॉर शेयरिंग, आप मेरे अंदर से एक आवाज आई, मेरे अंदर से कोई चीज आई, कोई बात नहीं, थैंक यू फॉर शेयरिंग, इसको साइड करो एंड क्विकली रीफोकस ऑन योर पॉजिटिव एफर्मेशन. क्योंकि आप मोस्ट ऑफ द टाइम पॉजिटिव ही सोचते हो, आप मोस्ट ऑफ द टाइम अच्छी एनर्जीज में रहते हो, बट कभी कभी जो ये नेगेटिव इन्फ्लुएंस हो जाता है, दैट यू नीड टू हैव कंट्रोल ओवर. ये सिर्फ आपके नहीं हो सकते, दूसरों के भी हो. जैसे अगर आप हीलर्स हो, आप दूसरे लोगों को हेल्प करो चीजें ओवरकम करने को, कभी कभी उनकी एनर्जीज आप लैच ऑन कर जाते हो अपने ऊपर, उनका ट्रॉमा, उनका स्ट्रेस, उनकी प्रॉब्लम्स आपके ऊपर आ जाती है. सो दैट यू नीड टू अंडरस्टैंड, डिफरेंशिएट एंड रीफोकस योर एनर्जीज वंस अगेन. ओके, नाउ दिस इज योर मास्टर कार्ड फ्रॉम साई बाबा हिमसेल्फ. लेट्स सी, व्हाट डज ही वांट टू से टू यू. ओके, लेट्स सी. The power of Udi. Wow, gorgeous. And I'll tell you something, I have been so drawn towards Sai Baba since the time I started learning, reading about him, getting connected to him. I was like, I need to order the Udi, you know, I want that from Shirdi for myself. In fact, mera Shirdi jaane ka bhi bahut man kar raha hai, mera Sai Baba se connect karne ka hi bahut zyada man kar raha hai, you know. And I mean, I'm telling you guys, Udi is all powerful. Its power cannot be described by words. So guys, take this Udi and start putting it on your forehead, okay? Every day. मुझे कुछ दिख रहा है, आपकी जैसे थर्ड आई चक्रा और ओपन अप होएगा, आपका जैसे आपके अंदर इतनी एक्टिवेशन होएंगी चीजों को लेके. ओ या सी, इवन आर हाई प्रीस्टेस हैज समथिंग ऑन अर फोरहेड लाइक Udi. डू यू सी समथिंग ऑन अर फोरहेड? Yeah, something is gonna happen when you start applying this Udi. कुछ होगा आपका, जैसे कोई चक्र एक्टिवेट हो जाएगा और ओपन अप हो जाएगा, समथिंग इज गोना हैपन. सो स्टार्ट अप्लाइंग दिस Udi इन योर लाइफ. ओके, स्टार्ट अप्लाइंग दिस. दिस इज व्हाट बाबा वांट्स टू से टू यू. एंड लेट्स सी द फाइनल मैसेज. वन मैसेज आई विल बी टेकिंग, इट्स अ वेरी बिग मैसेज फ्रॉम बाबा, हाउ ही वॉन्ट्स टू कनेक्ट टू यू. ओके, एंड वन मोर थिंग, जस्ट बिफोर आई वॉज अबाउट टू डू द रीडिंग, इसका जो बोल है, ग्लास का बोल, वो टूट गया और मैं इसको बहुत ऑस्पिशियस कंसिडर करती हूँ. और मैंने कहा जब मेरी रीडिंग से पहले ही हुआ है तो आप सबके लिए भी बहुत कुछ ऑस्पिशियस होने वाला होगा, तो मैं आप लोगों को भी बता दूं, ठीक है. एक चिट पिक करते, बाबा आपसे कैसे कनेक्ट करना चाहते हैं, आप बाबा से कैसे कनेक्ट कर सकते हो. ओके,
That's your pick. Okay. Dhoni. Wow. Dhoni. Okay. His sacred fire. Okay. So, and we have memories of love. I just told you, na, diya jalao. Yes, definitely. Aap log na, आप लोग एक ऐसा रिचुअल रोज करना शुरू करो, मैं आपको बताती हूँ. जैसे आपको क्या करना है, टेक अ बोल ऑफ वाटर एंड यू नो वाटर बोल के अंदर आप एक दिया जलाओ. आपको पानी एंड फायर को कंबाइन करने को बोल रहे हैं, कुछ होगा आपके लिए समथिंग, ठीक है. एंड ये आप बाबा के लिए भी दिया जला सकते हो, धुनी आए आप लोगों के लिए. एंड जब भी आप दिया जलाओ ना, जस्ट से टू बाबा, उस फायर में देख कर फोकस करो दैट जो भी मेरी लाइफ में नेगेटिविटीज है, जो भी मेरी लाइफ में ऑब्स्टिकल्स है, जो भी मेरा कार्मा है या किसी और का कार्मा मैं अपने ऊपर अगर ले रहा हूँ या ले रही हूँ, मुझे कोई मेरे को कुछ भी चीज में हेल्प चाहिए, ये जो धुनी है विल यू नो इराडिकेट ऑल दोज प्रॉब्लम्स फ्रॉम माई लाइफ एंड विल प्योरिफाई मी. प्योरिफिकेशन लाइक इट्स इंपॉर्टेंट फॉर यू, ओके. So that, do that and work with the ritual I just told you with fire and water together. Use that for your manifestations and you can use that to keep in front of Baba or to keep in front of Lakshmi Mata as well. I'm feeling her presence very strongly in this reading, okay? So you guys can work with this. That's the guidance that's coming up for you. So that was your reading group number 2. I love all of you guys. Thank you so much for joining in. पहले ओम साई राम कमेंट करना, उसके बाद जो भी लिखना चाहते हो लिखना, मुझ तक पहुंच जाएगी वो चीज. एंड मैं हर वीडियो में आके बताती ही हूँ दैट आई रीड योर कमेंट्स, यू कैन कनेक्ट विद मी थ्रू दैट. एंड आई वाज रियली हैप्पी रीडिंग फॉर ऑल ऑफ यू. दिस वाज एक्चुअली माय प्लेजर यू नो टुडे टू रीड. सो इट वाज लवली एंड ब्यूटिफुल. थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग इन. आई विल सी यू नेक्स्ट टाइम. ओम साई राम. Group number 3. Hello and welcome to your reading. If you connected with the energies of this group, let's see what Baba wants to tell you. क्या आपको गाइडेंस देना चाहते हैं, क्या मैसेजेस देना चाहते हैं, कहाँ जा रही है आपकी लाइफ यू नो, एंड हाउ इज बाबा हेल्पिंग यू. लेट्स सी दैट फॉर यू, ओके. चलो सबसे पहले लेट्स सी कि आपकी जिंदगी में करंट एनर्जीज क्या है, करंटली क्या चल रहा है, ओके. पेज ऑफ कप्स, ओके. लेट्स सी आप क्या चाह रहे हो लाइफ से. स्किज़ोफ्रेनिया, ओके. ऑलराइट. एंड वेयर इज योर लाइफ हेडेड. एक्सपेक्ट पावरफुल चेंज. वाओ, ओके. सो इस ग्रुप के जो लोग हैं वो मुझे दिख रहा है दैट आप लोगों के सामने यू नो किसी चीजों को लेकर आप इनडिसिजन में हो सकते हो. आपको कोई चॉइस मेक करना है बट यू डोंट नो व्हाट टू डू. एक नई अपॉर्चुनिटी आपके बिल्कुल सामने हो, या आप बिल्कुल एक नया कुछ स्टार्ट करना चाह रहे हो अपनी जिंदगी के अंदर, या ऑलरेडी कोई कोई चीज कोई ऑफर आपको मिला है एंड यू आर कन्फ्यूज कि क्या करे कहाँ जाए, यू नो दैट सॉर्ट ऑफ अ थिंग. सो यू वॉन्ट टू मेक अ डिसीजन एंड यू वॉन्ट टू मेक अ गुड डिसीजन इन टू योर लाइफ बिकॉज दिस इज समथिंग दैट कैन चेंज योर लाइफ, ओके. दैट्स वॉट आई एम सीइंग फॉर यू. वॉट इज कमिंग अप फॉर यू, अ वेरी स्ट्रांग पावरफुल चेंज, ओके. एक नई बिगनिंग अगर आप करना चाह रहे हो अपनी लाइफ के अंदर, एक नए पर्सन के साथ आपकी एनर्जीज अगर मिंगल अप हो रही है, कोई नया प्रोजेक्ट या किसी तरीके की डिसीजन दो चीजों में से चूज करना चाहते हो, इस तरीके के क्रॉस रोड्स पे आप हो सकते हो अपनी लाइफ के अंदर. एंड आपके लिए बहुत स्ट्रांग बहुत बहुत पावरफुल चेंज आने वाला है, ठीक है. अभी देखते हैं ये हमारी जो है ये हमारे फोकल पॉइंट्स होंगे, ठीक है. एक तो चट भारी गिर गई तो ले लेते हैं इसको, ठीक है. तो आपका फोकल पॉइंट क्या है मेरे को वो देखना है, ठीक है. आपकी एनर्जीज का फोकल पॉइंट ये हमारी रीडिंग का फोकल पॉइंट होगा. वन मोर फॉर यू, ओके. चलिए लेट्स सी. रिलेशनशिप्स, ओके. एंड यू हैव ऑब्स्टिकल्स. सो रिलेशनशिप्स में ऑब्स्टिकल्स, लाइफ में ऑब्स्टिकल्स, लाइक चीज़ें अटक जाना, काम नहीं बनना, नई चीज़ें नए लोग आना लाइफ के अंदर, या जो भी पुराने लोग हैं उनके साथ प्रॉब्लम. एंड जब हम रिलेशनशिप्स देखते हैं, इट इज़ नॉट जस्ट अबाउट योर लव लाइफ, इट इज़ अबाउट रिलेशनशिप्स विद एवरी वन. कुड बी विद फ्रेंड्स, फैमिली, योर रिलेटिव्स, विद एट योर वर्क, इवन इन योर लव लाइफ, एनी बडी. बट आप जैसे एक इस तरीके की चीज़
जो है वो फेस कर रहे होगे, आप एक न्यू बिगनिंग चाहते हो वहां पर, आप इस सिचुएशन में स्टक नहीं रहना चाहते एंड आपके लिए चेंज तो आ ही रहा है क्योंकि ऑब्स्टिकल्स आप फेस कर रहे होगे, आपके काम अटकते होंगे ग्रुप नंबर थ्री, आप अटक जाते होगे लाइफ के अंदर, सिचुएशंस अटक जाती होंगी, किसी के साथ बात आगे बढ़ते बढ़ते अटक जाती होगी, इस टाइप की चीजें मुझे दिख रही है। चलिए देखते हैं क्या बाबा यू नो आपको बताना चाहते हैं। What does he want to say? What does he want to guide you towards? क्या guidance है साईं बाबा की आपके लिए? Okay? Share your voice. Come out of the cave. Expression. Throat chakra blocked हो सकता है आप लोगों का, ठीक है? Definitely मेरे को यहाँ पर दिख रहा है कुछ blockages, कुछ obstacles है, जैसे आप लोग अपना point दूसरों को नहीं बता पाते हो, अपनी voice, अपना opinion दूसरों को नहीं share कर पाते हो, आप थोड़े से secluded energy में रहना पसंद करते हो, बहुत ज़्यादा लोगों के सामने आना आपको पसंद नहीं हो सकता है, ठीक है? एंड बहुत अपने में टाइम स्पेंड करते हो, अकेले रहते हो। देखो एक होता है अपने में टाइम स्पेंड करके खुश हो जाना, रिचार्ज हो जाना, बट वो नहीं, आप परेशान होके करते हो, आप अकेले परेशान होके रहते हो, वो मुझे दिख रहा है, ठीक है? एंड यू आर नॉट एबल टू स्पीक अप व्हाट यू रियली वांट टू से, सीइंग सम प्रॉब्लम इन योर थ्रोट चक्रा, ओके? सो बाबा इज सेइंग कम आउट ऑफ द केव, ये जो गुफा अपनी बनाई हुई है ना अपने घर के अंदर, उससे बाबा कह रहे बाहर निकलो, ठीक है? ऐसे नहीं रहना है। और जो अपने अंदर एक गुफा बनाई हुई है जहां पर आप चीजें अपने अंदर ही रखते हो, किसी को भी नहीं बताते हो, वो भी नहीं करना है। बाहर निकलकर चीजें बोलो, जो फील करते हो वो बताओ। डोंट बॉटल अप योर फीलिंग्स, आई एम सीइंग लाइक यू बॉटल अप योर फीलिंग्स, आप लोग अपने इमोशंस एक्सप्रेस नहीं कर पाते लोगों को, ठीक है? इसलिए भी रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स हो सकती है कि आप बोलना कुछ और चाहते हो और आप हाँ में हाँ किसी और चीज में मिला देते हो, फिर आपको लगता है खराब क्योंकि आपने अपना पॉइंट पुटअप ही नहीं किया। तो इसलिए आपको बोला जा रहा है डोंट डू दिस, यू नीड टू शेयर योर एक्सप्रेशन, शेयर योर वॉइस, आपका ओपिनियन, ठीक है? चाहे जो हो, क्योंकि बात करने से बातें बनेंगी, बात करने से चीजें बनेंगी आप लोगों के लिए, ठीक है? डू दैट। नेक्स्ट थिंग द सिल्वर वॉटरफॉल, ओके? यस, आई एम सीइंग लाइक अ समबडी हु विल हाइड बिहाइंड कर्टन्स, will be scared to look के दूसरे साइड पे क्या है। आप लोग थोड़े क्लिंगी हो सकते हो मुझे दिख रहा है यहाँ पर, एंड जैसे आपको चीजें चेंज से थोड़ा डर लगता होगा, तो आपको लगता होगा जो जैसे चल रहा है ठीक है, मैं बोलूंगी तो चीजें खराब हो जाएंगी, या मैं लोगों के सामने जाऊंगी तो थोड़ा कुछ फियर, कुछ डर हो सकता है ऐसी चीजों को लेकर आप लोगों को। तो यू फील लाइक मैं अपनी स्पेस में ही कंफर्टेबल हूँ, आप लोग अपने कंफर्ट जोन में बहुत ज्यादा रहते होगे, ओके? तो इट्स टाइम टू लुक एट द अदर साइड, इट्स टाइम टू चेंज समथिंग, बिकॉज दिस वे यू विल ओनली बी स्टक लाइक दिस, बीच में ही अटके रहोगे। फिर अगर कुछ चेंज चाहते हो तो एक साइड हो चीजों के, डू समथिंग, कुछ अलग करो जो करते हुए आए हो, तभी तो चीजें चेंज होंगी आपके लिए, ठीक है? वंड्रस यूनिवर्स, ओके? Walk in beauty and see, you're also there, we see somebody walking, she's going into the waterfall, you're somebody sitting and just thinking, not going anywhere. Yes, aapke liye jaise baba bol rahe, Sai Baba is saying for you, just walk, go ahead in your life, जाओ कहीं आगे बढ़ो अपनी जिंदगी के अंदर, क्या होगा वो देखेंगे हम। लेकिन आप, यू आर फॉरगेटिंग द पावर ऑफ द यूनिवर्स, यू आर फॉरगेटिंग द मैजिक इन द यूनिवर्स, यू आर फॉरगेटिंग दैट गॉड इज द क्रिएटर, नॉट यू। आपके करने से नहीं, करने से सारी चीजें नहीं बन जाएंगी, तो डरो मत, अपना शॉट दो जाकर, यू नो, डोंट बी स्केयर, डोंट बी अफ्रेड। आपको बोला जा रहा है लुक एट द यूनिवर्स इन दैट ऑ एंड वंडर अगेन, जस्ट यू नो लुक एट एवरीथिंग। आप लोगों के, मेरे को ये भी फील हो रहा है, आप लोगों को ना आपके प्लैनेट्स में कुछ ऐसी चीज हो सकती है जो आपको ऐसा फील कराए, आपको ये अपनी सेक्लूडेड एनर्जी में रखता हो, ठीक है? आपको छुपा के रखता हो, आपका कोई प्लैनेट बहुत इफेक्टेड है जो इन सब चीजों से रिलेटेड है, ठीक है? कुछ लोगों के लिए मेरे को सैटर्न भी दिख रहा है यहाँ पे, जैसे सैटर्न बहुत हैवी आप लोगों के ऊपर, यू नो सैटर्न इज अ वेरी रूलिंग प्लैनेट इन योर बर्थ चार्ट, या बट गॉड इज टेलिंग यू देन यू नो यू डोंट नीड टू बी स्केयर
scared of things because there are other things to balance it out also. See, planets are just a name for our karmas, right? हमारे balancing जो भगवान हमें देना चाहते हैं, जो हमारी life से जिन चीजों के through में lessons सिखाना चाहते हैं, जो हमारी life में balance करना चाहते हैं, अच्छी चीजें बुरी चीजें, उनका नाम है बस planets. इससे डरने की कोई जरूरत नहीं है. आप अच्छे कर्म करते जाओ, पुराने खुद balance होते जाएंगे अपने and फियरलेसली आगे बढ़ो जिंदगी के अंदर. डोंट बी सो स्कैर्ड, कोई बात नहीं. अगर आपके प्लैनेट आपके चार्ट्स में कुछ इशू भी है तो आपको बोला जा रहा है अच्छी चीजें भी तो है, उनको भी तो देखो. ठीक है, डोंट वारी, डोंट वारी. ग्रुप नंबर थ्री, आई एम सींग वारी, आई एम सींग दैट थॉट, दैट एंजाइटी विद इन योर एनर्जीज, योर लॉट ऑफ डार्क एनर्जीज. लिटरली इतना ज्यादा सोच सोच के आपके ऑरास जो है यू नो वो थोड़ी डार्क हैवी हो गए हो, आपको हैवीनेस फील होती होगी, आपको स्टक फील होता होगा लाइफ के अंदर. सो डोंट डू दैट. ओके, द ओनली वे टू गो इज कीप मूविंग फॉरवर्ड विद दैट सरेंडर, विद दैट फेथ इन योर हार्ट. दैट इज वॉट बाबा इज सेइंग फॉर यू. ओके, Six of Forces, the waterfall. Okay. So waterfall here. Waterfall is that big force, huge force of energy that will completely wash away. मतलब उस waterfall में जो खड़ा हो गया वो purify हो जाएगा, वो basically change हो जाएगा, transform हो जाएगा, because वो इतनी strong energy है. और आपके लिए दो बार waterfall निकल कर आया. और waterfall क्या होता है पता है? वॉटरफॉल के पीछे क्या है हमें नहीं दिखता है, राइट? आपकी जिंदगी में कुछ ऐसा मोमेंट आप एक्सपीरियंस कर रहे होंगे जो आपको लग रहा होगा कि इसके पीछे क्या है मुझे नहीं पता. अगेन वी हैव द इक्लिप्स योर, वही जैसे पीछे मून या सन छुप गया हो, ठीक है, इक्लिप्स एनर्जी में. सो लाइक इसके पीछे क्या है हमें नहीं पता. आप कुछ ऐसा मोमेंट एक्सपीरियंस कर रहे होंगे अपनी लाइफ में दैट यू डोंट नो व्हाट्स एट द बैक, बट देन द यूनिवर्स इज टेलिंग यू टेक अ लीप ऑफ फेथ. दिस इज वेर यू आर सपोज टू जम्प एंड जस्ट क्रॉस इट. चले जाओ, गो टू दी अदर साइड. कोई बात नहीं, नहीं पता, हर चीज जानकर पता भी नहीं चलेगी. अननोन चीजों में ही चीजें मिलेंगी आपको. आपको पता है वो जो ट्रैवलर्स होते थे, सीकर्स होते थे, वो ढूंढते रहते थे चीजों को, तभी तो जाके चीजें एक्सप्लोर होती थी. अगर वो हर चीज का मैप पहले बनाने बैठ जाए अपनी लाइफ के अंदर कि नहीं पहले मैं देखूंगा पहले क्या आने वाला है तभी आगे बढ़ूंगा, तब तो हो गया था काम, राइट? तो आपको भी बोला जा रहा है कि फेथ रखो, ट्रस्ट रखो, उस चीज से आगे बढ़ो एंड जस्ट क्रॉस. किसी चीज में क्रॉस नहीं कर पा रहे हो ना, करके देख लो, जस्ट टेक दैट लीप ऑफ फेथ. आपको ये बोला जा रहा है, ठीक है? अब देखते हैं आपके लिए स्पिरिचुअल लेवल पर क्या हो रहा है. व्हाट इज हैपनिंग एट अ स्पिरिचुअल लेवल फॉर यू. ओके, सरेंडर. लुक, आई जस्ट टोल्ड यू गाइस, यू कांट डिनाय इट. ओके, एंड आई हैवंट सीन द कार्ड्स. सो यूनिवर्स वॉन्ट्स यू टू सरेंडर. आप समझ नहीं पा रहे हो, आपको जान मुझ के यूनिवर्स एक ऐसे अंधेरे में रख रही है ताकि आप जो है आप कर दो सरेंडर भगवान पे, बिकॉज आपको ये लेसन सिखाना चाहते हैं. वो चाहते हैं आप सरेंडर करो. वो जान मुझ के आपको चीजें नहीं बता रहे हैं, वो जान मुझ के आपको सारे रस्ते इतनी क्लैरिटी में नहीं दिखा रहे हैं. जान मुझ के आपके सामने एक वॉल क्रिएट कर दी गई है जिसके पीछे आपको नहीं पता क्या है, एंड आपको स्टेप इन करना पड़ेगा जो आपको सिखाएगा फेथ क्या होता है. ठीक है, वॉट इज फेथ, what is that hope, what is that surrender, ke jo hogi dekha jayega, that sort of a thing. theek hai, this is what god wants to teach you. the day you learn it, the day you actually you know apply this into your life, you'll see things, the obstacles being removed in your life. okay, that sort of a thing. and let's see one more thing, what is happening spiritually in your life, baby. and you have page of cups here too. wow, okay. So for some of you, I'm feeling it's a channel message. Okay, will resonate with a few of you. अगर आप लोगों के relationships में बहुत ज़्यादा problems आ रही है, so a baby, a new energy will come and change your guys' life. It's going to be a very massive change, a very major turning point for you guys. Okay, and for others of you जो बहुत ज़्यादा relationship में obstacles face कर रहे हैं, मुझे spiritual level पे एक new birth होता हुआ दिख रहा है. Baby is like a new birth. It symbolifies that, right? And even the fish here is symbolic of like a baby, a birth, something new coming towards you. So कुछ नया start होने वाला है आपकी ज़िंदगी के अंदर. Okay. स्पिरिचुअल लेवल पे समथिंग इज ब्रूइंग, समथिंग इज हैपनिंग देयर. जैसे कुछ बन रहा है वहां पर, कुछ वीव हो रहा है जो आपको नहीं दिख रहा है क्योंकि आप बहुत परेशान हो यहाँ पर. यू डोंट नो, जैसे आपसे चीजें यूनिवर्स छुपा रहे लेकिन बिहाइंड द सीन्स काम चल रहे हैं, बिहाइंड द सीन्स चीजें हो रही है आप लोगों के लिए. इसलिए आपको बोला जा रहा है जस्ट टेक अ लीप ऑफ फेथ. ओके,
You guys, again, I just saw 222 on the camera, so might be you guys might be seeing it also. Okay, so it's a sign from the universe. Take it as a sign for you. Okay, and now let's see what blessings are going to come into your life. So Aya Sai Baba, एक्चुअली मुझे इस ग्रुप के लिए बहुत दिख रहा है कि आप लोगों को जैसे कनेक्ट करने की जरूरत है साई बाबा से. साई बाबा वॉन्ट्स टू कम इन एज अ स्पिरिट गाइड फॉर यू, वॉन्ट्स टू स्टेप इन टू योर लाइफ. ओके, सो स्टार्ट कनेक्टिंग विद साई बाबा. आई एम फीलिंग इट वेरी स्ट्रांगली फॉर यू गाइज. ओके, चलो नाउ लेट्स सी दैट वॉट इज द ब्लेसिंग कमिंग इन टू योर लाइफ. ओके, और मैं थोड़ी लॉस्ट हो रही हूँ रीडिंग करते हुए. आई एम फीलिंग अ लिटिल लॉस्ट. सो यू गाइज कुड बी फीलिंग लॉस्ट, यू गाइज कुड बी फीलिंग जैसे जोन आउट हो जाता है ना, बंदा सोचते सोचते कहीं और पहुंच जाओ, हमें नहीं पता हम क्या बोल रहे हैं, हम क्या सोच रहे हैं, वो हमारे कंट्रोल में नहीं रहना. आप लोगों को ऐसे भी लगता होगा आपकी लाइफ में, जैसे आप अपने कंट्रोल में नहीं हो या कुछ और चीजें आपके साथ हो रही है, दैट सॉर्ट ऑफ थिंग. ओके, लेट्स सी द ब्लेसिंग फॉर यू नाउ. कम्युनिटी, ओके, आफ्टर दिस बिग सिक्लूजन यू हैव कम्युनिटी कमिंग इन एज अ ब्लेसिंग. रूट चक्रा, बेस चक्रा फॉर यू, नंबर वन. Okay, and you have the baby and the bird. Something will solidify for you. Something will, aapki foundation strong hogi. Ek naya, jise aap log bahut obstacles agar relationships mein face kar rahe the, aap logon ki foundation strong hogi. Theek hai, dobara se cheeze banengi. I'm not saying with these people or other people, but yes, with people, dobara se cheeze banni shuru hogi. Aap is cave se nikloge bahar apni, and aap community time zyada spend karoge. Now you will start spending time with your people. और आप लोगों के लिए, कुछ लोगों के लिए मेरे को दिख रहा जाती है और ऑलरेडी डूइंग दिस थिंग. जैसे आप लोग काफी टाइम से अपने अलग सेक्लूडेड एनर्जी में बैठे हुए थे, एंड ऑल ऑफ अ सडन आपका मन कर रहा होगा कि वी नीड टू कैच अप विद पीपल, वी नीड टू स्पेंड टाइम विद पीपल, एंड दिस मस्ट बी मेकिंग यू फील गुड, बेटर. सो अ न्यू वर्जन ऑफ यू इज बींग बॉर्न वंस अगेन, एंड दिस इज ऑल्सो ब्लेसिंग दैट्स कमिंग इन योर लाइफ. सो अगर आप लोगों को ये भी था ना कि मैं अपने लाइक माइंडेड पीपल से मिलना चाहता हूँ, ऐसे लोग भी आएंगे. पीपल फ्रॉम योर स्पिरिचुअल टीम, योर सोल ट्राइब विल कम इन टू योर लाइफ. आप ऐसे लोगों को मिलोगे, मीनिंगफुल लोगों को भी मिलना शुरू करोगे आप अपनी लाइफ के अंदर. एंड जैसे आपकी एक कम्युनिटी क्रिएट होगी, एक नया स्टार्ट होगा. अगर आप पहले ऐसे बहुत सारे ऐसे लोगों से कनेक्टेड थे जिनसे कनेक्ट करके आपको अच्छा नहीं लगता था या आपको आउट ऑफ सिंक लगता था, तो आगे आपके लिए ब्लेसिंग के तौर पर जैसे बाबा, आपके स्पिरिट गाइड्स आपको ऐसे लोग भेजेंगे जो आपके सोल ट्राइब के हो. और आपको जब आप उन लोगों से कनेक्ट करो, आपको एक बहुत अच्छा कनेक्शन फील हो, आपको फाइनली लोगों के साथ रह के उनके साथ टाइम स्पेंड करके मजा आना शुरू हो जाए जो आप भूल चुके थे पहले. ठीक है, दैट थिंग. जैसे पार्टी फंक्शन ज्यादा अटेंड करो, बाहर ज्यादा जाओ, ड्रेस अप ज्यादा करो, दैट सॉर्ट ऑफ थिंग. बिल्कुल एक न्यू दोबारा से जैसे बर्थ हो रहा हो चीजों का. एंड यस, वेरी सॉलिड फाउंडेशन ऑल्सो आई एम सीइंग कम इन टू योर लाइफ. तो आपकी फाउंडेशन बनेगी जिंदगी के अंदर. ठीक है, अगर फाउंडेशन में आपको प्रॉब्लम था, रूट चक्रा में आपको इश्यूज थे, स्टेबिलिटी में आप अगर कुछ किसी तरीके का प्रॉब्लम फेस कर रहे थे, वो दोबारा से बनेगा आप लोगों के लिए जिंदगी के अंदर. ठीक है, ये आपकी ब्लेसिंग है. अब देखते हैं आपका ट्रू पोटेंशियल क्या है. सो आई आस्क बाबा के प्लीज टेल देम दैट ट्रू पोटेंशियल सो दैट वो उसको रीच कर पाए. जब तक हमें पता ही नहीं होगा कि वॉट आर वी केपेबल ऑफ, हाउ विल वी रीच दैट थिंग, राइट? सो दिस इज योर ट्रू पोटेंशियल. वॉट डज बाबा वॉन्ट टू शो यू? इट्स लाइक अ मिरर बाबा वॉन्ट्स टू शो यू. ओके, लेट्स सी आपके लिए क्या निकल कर आया. फेयरनेस, ओके, दिस सिचुएशन विल बी हैंडल्ड इन अ फेयर एंड जस्ट मैनर. सो इस ग्रुप को लगता है दैट आप लोगों के साथ कुछ ना कुछ गलत हुआ है. ओके, आप लोगों ने किसी ना किसी तरीके का धोखा देखा है, तभी आप अपने केव में चले गए, तभी आपने ये सब लोगों के अंदर ट्रस्ट करना छोड़ दिया, तभी आपका विश्वास उठ गया, दैट्स वाई आपकी स्टेबिलिटी हिल गई. ओके, आपने कुछ ऐसी चीजें एक्सपीरियंस करी, कुछ ऐसी चीजें देखी जहां पर आप ज्यादा अपना वॉइस रेज नहीं कर पाए उसके अगेंस्ट. कुछ गलत हुआ आप लोगों के साथ, बट यू कुड नॉट स्टैंड अप और स्पीक अप टू द अमाउंट जो आप करना चाहते थे. मे बी यू वर इन अ शॉक, और मे बी बिकॉज ऑफ सर्कमस्टांसेस आप वो चीज नहीं कर पाए. आप किसी तरीके की रिजेक्शन हो सकता है आपने फेस करी हो, जहां पर आपको बहुत उम्मीद थी किसी चीज की. कुछ आपके साथ आपको लगा हो इनजस्टिस हुआ हो, मेरे साथ ये चीजें फेयर नहीं हुई है, दिस सिचुएशन और दिस पर्सन वॉज अनफेयर टू मी. आई एम इवन हियरिंग लाइक
It could be even cheating or some sort of a deceit that you faced into your life and you felt like जैसे हम धोखा हमें मिलता है तो हम कितना shake up हो जाते हैं we go into a state of shock into our lives right and that sort of things obstacles face करना relationships में problem face करना अपनी जिंदगी के अंदर life बदल जाना change हो जाना all of a sudden आप change हो गए थे right so that sort of thing आपको फिर डर लगने लग गया जिंदगी के अंदर तो आपको बोला जा रहा है आपका ट्रू पोटेंशियल क्या है यू आर वर्दी ऑफ सो मच इन योर लाइफ ओके जैसे कि आप अपनी जिंदगी के अंदर खुद के साथ जस्टिस कर सकते हो कैसे इन सिचुएशन से बाहर निकल के अपने आप को लॉक नहीं करके रादर अपने आप को अपना ट्रू सेल्फ बाहर लेकर आओ दैट आपको फेदर्स हो सकता है दिख रहे हो वाइट फेदर्स वाइट बर्ड्स मुझे यहाँ पर दिख रही है रेड कलर के फ्लावर्स हो सकता है लिलीज हो सकता है बहुत ज्यादा दिख रहे हो इजिप्ट से रिलेटेड कुछ चीजें जैसे उनकी स्क्राइब्स होती हैं या इजिप्शियन कल्चर ओल्डन सिविलाइजेशंस आपको बहुत ज्यादा पुल कर रही हो मायान सिविलाइजेशंस एंड ऑल ऑफ दीज थिंग्स कुछ उसके अंदर जैसे आपका मन करता हो बार बार मैं ये स्टोरी पढ़ू या मैं चीजें देखूँ समथिंग रिलेटेड टू दैट ओके आई एम सीइंग फॉर यू सो डेफिनेटली देर आर सम मैसेजेस वेटिंग फॉर यू देयर गो एंड एक्सप्लोर दैट ओके एंड आपको जैसे यूनिवर्स दिखा रही है दैट आपको किसी का वेट नहीं करना है जस्टिस के लिए मैंने बोला ना आपको सैटर्न बहुत ज्यादा मुझे आप लोगों पे हैवी या रूलिंग प्लैनेट्स हो सकता है आपके इंपॉर्टेंट प्लैनेट्स सैटर्न में हो सकते हैं समथिंग लाइक दैट आई एम सीइंग फॉर यू गाइज तो आप लोग ना हमेशा बहुत ज्यादा फेयर चीजें जस्ट चीजों के पीछे भागते रहते हो दैट हमेशा जस्टिस हो लाइफ में बैलेंस हो स्केल्स सब कुछ फेयर तरीके से हैंडल हो बट वी नो लाइफ डजंट वर्क आउट लाइक दैट हमारे चाहने नहीं चाहने से सब कुछ नहीं होता तो अगर आप पीस ऑफ माइंड चाहते हो एक जस्टिस जो आप कर सकते हो वो खुद के साथ कुछ गलत मत करो होने भी मत दो स्पीक अप अगर कोई कर रहा है उस चीज को वॉइस करो अपना कंसर्न रेज करो एंड बाकियों को छोड़ दो जस्टिस खुद अपने टाइम पे भगवान देंगे और जो आपके अच्छे कर्म है उसका कर्मा भी आप रीप करोगे उसको मत भूलो बुरे कर्मों का अगर मिल रहा है तो अच्छों का भी मिलेगा डोंट फॉरगेट दिस थिंग आपको ये बोला जा रहा है यहाँ पर ठीक है लीब्रा एनर्जी भी बहुत एक्टिव है सो यू इट कुड बी समथिंग इम्पॉर्टेंट इन योर चार्ट और यू गाइज कुड बी इन टू दिस समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट हियर फॉर दैट ओके वॉटर एनर्जी इज ऑल्सो प्रेवलेंट हियर पाइसिस कैंसर स्कॉर्पियो ओके स्कॉर्पियो आई एम फीलिंग वेरी स्ट्रांगली हियर ओके चलो लेट्स सी नाउ व्हाट बाबा वांट्स टू से टू यू क्या गाइडेंस है बाबा की आपके लिए ठीक है सरेंडर योर ईगो ओके सो कल्टिवेट ग्रैटिट्यूड बी ऑफ सर्विस टू अदर्स एंड कम फ्रॉम योर हार्ट अ बिग ईगो कैन वर्क अगेंस्ट यू बट ह्यूमिलिटी विल फर्दर योर गोल्स किसी तरीके का डिसअपॉइंटमेंट मुझे दिख रहा है आप लोगों की लाइफ में कोई आपने ऐसी सिचुएशन फेस करी हो और आपने उस चीज से कोप अप करने के लिए अपने आसपास एक वॉल बना लिया वो एक ईगोइस्टिक बबल में आप रहते हो या प्राइड के बबल में गुस्से के बबल में एंगर के बबल में रिपेल हो सकता है रिपेलिंग समबडीज एनर्जीज ओके Yeah, like I'm seeing that this is not the true you, but you've just built some thing up so that you feel protected from them. Okay, that sort of a thing. So God is saying, don't keep any sort of ego. Surrender your ego. बार बार थैंक यू बोला करो छोटी छोटी चीजों के लिए जो आपकी लाइफ में है उससे हमें हमारी वाइब्रेशंस रेज होती है जिंदगी में और हमें क्या एहसास होता रहता है जितना हमें मिला हुआ है ये फॉर ग्रांटेड नहीं लेना है हमें ठीक है डोंट डू दैट कुछ चीजों हमेशा देखो जस्टिस मांगना या हमेशा चीजों के लिए बैलेंस चाहना में हम कभी कभी भूल जाते कितना कुछ तो दिया हुआ है भगवान ने हमें उस चीज पे फोकस करो ठीक है आपको बोला जा रहा है ह्यूमिलिटी रखो अपने अंदर अगर आप में आप लोगों में अगर ईगो है या आप में अकड़ है किसी तरीके की या एटीट्यूड है इवन इफ इट्स बिकॉज ऑफ योर सर्कमस्टांसेस गॉड डजंट वांट यू टू हैव दैट गॉड ऑलवेज गेट्स वेरी वेरी काइंड एंड यू नो ड्रॉन टूवर्ड्स पीपल हु आर हम्बल क्योंकि वो हम्बलनेस वो जो ह्यूमिलिटी होती है हमारे अंदर ना जो एक वो चीज होती है वो हमें भगवान से कनेक्ट करती है हमें आपने कभी भगवान को बोस्ट करते हुए देखा है या ईगो रखते हुए कि मैं भगवान हूँ मैं सब कुछ करता हूँ वो भी नहीं बोलते ये सब जिन्होंने सब कुछ बनाया वो भी नहीं बोलते तो वाई डू यू वॉन्ट टू बी दैट और हाउ यू नो हाउ विल दैट एनर्जी कनेक्ट टू योर गॉड एनर्जी विल गेट एक्टिव वेन
you do not stay in this state of mind and you release your control, your ego, your attitude, your anger, all these emotions, and you start understanding that there is God within everyone and there is God within you also. When you know that and you surrender the ego, that's when you truly step into that energy that God wants you to step into, okay? So break that bubble if you've made one, okay? That's what they're saying. This will help you progress in your life, okay? Now let's see what is Baba's MasterCard. What does he want to say to you? This is his master saying for you for this reading, okay? All right, faith. Have faith, Shraddha, above all else. Shraddha. Such a beautiful term and one of the main central teachings of Sai Baba, to have faith, to have Shraddha, okay? So yes, I'm seeing that you guys, you know, aap logo ke saath kuch aisi cheeze hui hongi life ke andar jahan aapko faith rakhna bahut mushkil ho jata hoga apne aap pe, bhagwan pe, higher powers pe. So aapko bola ja raha hai that you need to keep that faith, wo Shraddha rakhna, that devotion rakhna towards your craft, towards God, towards life, that everything will work out for your highest good. Only when we have that kind of faith and we have saburi, the patience, that's when we are able to progress. Ab apni life mein tabhi progress kar paate jab ye dono factors hamari life mein prevalent ho, active ho, theek hai? To aapko yehi bola ja raha hai that keep that faith. Without faith aap kuch bhi achieve nahi kar paoge. Aapke liye surrender ka bhi card aaya tha, theek hai? So you need to do that. You need to have devotion towards God, okay? You need to pray. मुझे यहाँ पर ये भी दिख रहा है आप लोगों को pray करने की जरूरत है, because आपने कहीं ना कहीं disconnect हो सकता है कर लिया हो भगवान से, आपको disconnect feel होता हो, आपका crown chakra मेरे को block दिख रहा है या problem दिख रही है उसके अंदर, seven chakra के अंदर आपके. So yes, आपको भगवान कहीं ना कहीं बोल रहे हैं वापस से कनेक्ट करो, आपको आपके आंसर्स, आपको आपकी लाइफ का पाथ, आपको रास्ता जो बाकी का है वो दिखना शुरू हो जाएगा, ठीक है? That's what he wants to say. चलिए let's see how are you supposed to connect to Baba. Baba आपसे कैसे कनेक्ट करना चाहते हैं और आपसे क्या चाहते हैं, आप कैसे कनेक्ट करो उनसे. दिस इज जस्ट वन शिट आई विल बी पिकिंग, ओके? योर दिस इज द वे, दिस इज हाउ यू सपोज टू कनेक्ट विद बाबा. वाओ, बाबास पिक्चर, ओके. सी, मुझे इस ग्रुप के लिए बहुत ज्यादा फील हो रहा है, जैसे मेरे को, आई एम टेलिंग यू ना, आपको डिस्कनेक्ट लग रहा है, जैसे आप लोग पहले बहुत पूजा करते हो या बिल्कुल छोड़ दियो या नहीं करते हो, पर आपका, मैं अभी बोलूँ मंत्र चैंटिंग करो या मैं बोलूँ ये सब चीजें करो, आपका स्टेट ऑफ माइंड नहीं होगा ऐसा ये सब करने के लिए. तो आपको बहुत सिंपल एक चीज बाबा कह रहे हैं, उनकी सिर्फ पिक्चर अपने सामने रखो एंड सिर्फ उन पिक्चर को देखो. एंड वन वे टू कनेक्ट विद बाबा इज, यू नो वॉट, कि आप उनको देखते रहो देखते रहो देखते रहो, उनके उनकी पिक्चर के अंदर से ही सम पावर विल स्टार्ट कमिंग टूवर्ड्स यू एंड विल स्टार्ट एक्टिवेटिंग दैट एनर्जी विद इन यू. यूल ऑल ऑफ अ सडन फील अ शिफ्ट, बट ट्राई नॉट ब्लिंकिंग जब तक आपकी यू नो आईज से लिटरली टीयर्स नहीं आ जाते, या इतना ज्यादा फोकस आप करो कि बिल्कुल आप ब्लिंक नहीं करो, बिकॉज ब्लिंक हमारा कॉन्सेंट्रेशन हटा देता है, वो फोकस को हटाता है. ट्राई टू लुक एट इस पिक्चर एज मच एज यू कैन विदाउट ब्लिंकिंग एंड समथिंग विल हैपन फ्रॉम दैट पिक्चर, ओके? सो डू इट टिल द टाइम समथिंग एक्चुअली हैपन्स, बिकॉज आपके लिए निकल कर आए. सो डेफिनेटली बाबा विल कनेक्ट टू यू थ्रू इस पिक्चर. उनकी पिक्चर अपने सामने रखो, उसको देखो, Baba will talk to you from that. You will get a message from that. I'm sure about that. Okay. So that was your reading. Group number 3. कैसी लगे जरूर बताना. पहले ओम साई राम कमेंट करना, उसके बाद जो मैसेज लिखना चाहते हो, जो मेरे तक पहुंचाना चाहते हो, यू कैन राइट दैट, ओके? एंड आई लव ऑल ऑफ यू गाइज. थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग इन. आई विल सी यू नेक्स्ट टाइम. Hello and welcome to your reading. If you got connected to these energies, let's see Baba आपको क्या बताना चाहते हैं, क्या blessings ला रहे हैं आपकी life के अंदर, what does he want to guide you for your path ahead and how does he want to connect to you, okay? चलिए let's get started. So first of all, let's see that what is currently going on in your life, your current energies, okay? The star, gorgeous, okay? And what do you want? Let's see. Possibilities. And what is coming towards you? Show the world the real you. Okay. Wow. Mm-hmm.
Aquarius. Wow, Aquarius energy is very strong here. My God. All of a sudden, I just went into a very dreamy state. You guys could be in a very dreamy state. What dream kar rahe hoge? You know, bahut zyada cheeze aapko dikh rahi hongi visually. Bahut zyada dreams aa rahe honge. Ya aapki life mein bahut zyada dreams ho rahe honge. 111 aapko dikh raha hoga. Theek hai? And you guys want to soar high. आप कुछ ऐसा कर रहे हो आपकी life के अंदर. You're healing from the past energies. You're healing into your life. You are ready to showcase something. आप किसी तरीके के performers, artists हो सकते हो, YouTubers हो सकते हो, famous लोग हो सकते हो. लोग आपको देखते होंगे. You have an audience. You have a following of some sort. That sort of a thing. You're in the limelight. किसी तरीके से आप limelight में हो and आप कुछ ऐसा कर रहे हो जहां पर लोग आपको देखे, जहां पर आप अपना कुछ, you're putting out something out there in the world for everyone. And I'm seeing you're soaring high. You want to soar high. And what is coming for you? Literally like a very unique time is coming for you जहाँ पर लोग आपकी असलियत देखेंगे, वो आपको पहचानेंगे, वो आपको आपका true potential देखेंगे. You, I'm getting literal star energies from you guys. Okay, कि आप star, you have the potential of becoming a star, of becoming famous. Okay, and that is what you अभी जो आप कर रहे हो ना is leading you towards that. आप लोग actively भी कुछ कर रहे होंगे इस चीज के towards to actually be in the limelight, to get fame, to get recognition, to get success into your life. Success is a very strong term that's coming in. आप किसी तरीके का सक्सेस भी चाह रहे हो अपनी जिंदगी के अंदर एंड दैट्स व्हाट यू आर वर्किंग टुवर्ड्स. ओके, यस, ऑलराइट. लेट्स सी आप लोगों का फोकल पॉइंट क्या है. ठीक है, तो फोकल पॉइंट देखते हैं आप लोगों का क्या है. वन मोर आई एम गेटिंग अ मैसेज टू पिक फॉर यू. आई विल पिक वन मोर दिस. ओके, फोकल पॉइंट फॉर यू पीपल. ओ, ऑलरेडी दो चिट्स आ चुके. यू आर द ओनली ग्रुप जिसके लिए चार चिट्स आई है फोकल पॉइंट्स में. कम ऑन, लेट्स सी. हैप्पीनेस. ओके, रिलेशनशिप्स. ओके, चेंज एंड वील सी द फोर्थ वन. वी हैव हेल्थ. ओके, वाओ. सो आई एम सीइंग फॉर यू गाइज, आप लोगों के लिए सेंट्रल फोकस, यू नो, इन चार चीजों में से हो सकता है लाइफ के अंदर अभी चल रहा हो. जैसे कि आप लोग एक्टिवली अपनी हेल्थ इंप्रूव कर रहे हो, बहुत ज्यादा हीलिंग कर रहे हो, ऑल्टरनेटिव थेरेपी में हो सकते हो, या कुछ ना कुछ आप लोग कर रहे हो ताकि आपकी हेल्थ इंप्रूव होए. नए लोगों से मिलना, नए डॉक्टर्स से मिलना, नए थेरेपीज ट्राई करना, अपनी हीलिंग करना, अपने ऊपर फोकस करना, दैट सॉर्ट ऑफ अ थिंग. यहाँ पे कुछ लोग मुझे दिख रहे हैं अपनी हैप्पीनेस पे फोकस कर रहे हैं, जिंदगी में खुद पे फोकस कर रहे हैं, अपने आप को सेंटर ऑफ अटेंशन बनाकर आप अपनी लाइफ के अंदर हैप्पीनेस चाह रहे हो. आप, यू आर वॉन्टिंग, यू वर्किंग टूवर्ड्स स्टेइंग पीसफुल, हैविंग, यू नो, enjoying life at a deeper level. For others, you of you, I'm seeing that you guys are wanting a change and that is why you're working towards the healing. जो heal कर रहे हो वो actually change लाने के लिए heal कर रहे हो. And मेरे को दिख रहा है you guys could be working towards harmony in your relationships, change in your relationship, change in the relationship status also I'm feeling for you guys. Okay, like single हो तो किसी के साथ होना चाहते हो, आपका relationship status change हो जाए, इसके लिए आप लोग work कर सकते हो, आप लोग manifest कर सकते हो. You know, you guys could be actively doing some sort of mantras, chantings, universe से connect करना for a purpose. आपका कोई purpose है, आप उसके लिए connect कर रहे होगे universe से, ये मुझे दिख रहा है यहाँ पर. ठीक है, and I'm even seeing happiness in relationships. जैसे यहाँ पे कुछ लोग are not happy in the relationships they are or with the kind of relationships they have in their lives and that is why, you know, you guys are actively doing things जहाँ पर आपकी और ज्यादा खुशी आए आपकी life के अंदर, ये मुझे दिख रहा है. Change in health भी दिख रहा है, जैसे कुछ health issues में आप लोग stuck हो या आप अपनी health को बहुत ज्यादा improve और करना चाहते हो, आप अपने lifestyle में improvement लाना चाहते हो, ये मुझे आप लोगों के लिए दिख रहा है. You know, these are the focal points that are going on. Definitely. Okay, चलिए अब देखते हैं कि बाबा आपको क्या बताना चाहते हैं, क्या गाइडेंस देना चाहते हैं. ओके, लेट्स सी दैट फॉर यू. ट्रांसफॉर्मेशन, गॉर्जियस. जस्ट टोल्ड यू राइट, द चेंज आई कैन सी दैट हियर.
I can see that transformation. So things are changing at a cellular level. Deep healing. Yes, आप लोग deep healing कर रहे हो अपनी life के अंदर. आपकी life में deep healing चल रहा है चीजों को लेकर, superficial level पर नहीं, बहुत intricate level पर. And जैसे कि you are transforming into a different person. I'm seeing physical transformation. I'm seeing mental transformation and transformation of your relationship status also for you. Literally life के अंदर में कोई transformation बहुत major आपके दिख रहा है यहाँ पर, बहुत डीप लेवल पर. जैसे बाबा कह रहे हैं आपका चेंज हो रहा है, आप चेंज करो. एंड इसलिए आपको इतना ज्यादा मन भी कर रहा होगा कि मैं इन चीजों से कनेक्ट करके अपने साथ भी हीलिंग करूं. ये होता है जब भी 5D लेवल पे कुछ चल रहा होता है ना, हम लोग का मन करता है कि हम 3D लेवल पर वो चीजों के टुवर्ड्स वर्क करना शुरू कर दे, उसको एक्शन में लाए. बिकॉज फिजिकली तो हम लोग ही एक्शन में लाएंगे उस चीज को, राइट? बट सेल्युलर लेवल पे आपके चेंजेस हो रहे हैं. यू आर चेंजिंग ऑन अ वेरी इंटरनल लेवल. दैट्स व्हाट आई एम सीइंग फॉर यू. ओके, लव. Wow, I just told you, right, that your relationship status is going to change. And I did not see the cards, guys. I don't like to see the cards. आपकी कोई wish जैसे fulfill हो सकती है, बाबा कह रहे हैं. आपका कोई dream, आपका कोई सपना, you know, पूरा हो सकता है. आपकी कोई manifestation can come alive for you, okay? And आपको love मिल सकता है अपनी life के अंदर. Like I'm seeing you will get love. You will have a union with someone. This card for me, it is not just love. It's a very sacred love. It's a very deep union you have with somebody into your life, okay? It is like whenever I look at this card, I always feel like these are two people into one. मेरे को हमेशा दो लोग इस कार्ड के अंदर सेंस होते हैं कि जैसे हैं. तो वो मुझे आप लोगों के लिए दिख रहा है, ठीक है? एंड सेल्फ लव भी दिख रहा है मुझे आप लोगों के लिए. अपने आप से प्यार करना, अगेन लविंग योर सेल्फ, अगेन यू नो हैविंग एन ऑडियंस दैट लव्स यू. वी हैव अ लॉट ऑफ स्टार्स दैट ऑल ऑफ अ सडन बिकेम वेरी प्रेवलेंट. एंड वी हैव अ लॉट ऑफ स्टार्स. लाइक यू कुड बी अ स्टार. लोग आपको एक स्टार की तरह देखते होंगे. आपको बहुत प्यार करते होंगे. आपकी फैन फॉलोइंग जो है वो बढ़ सकती है. आपके पीछे लोगों का लव अट्रैक्शन वो बढ़ सकता है. यू कुड हैव अ लॉट ऑफ ऑप्शंस इन योर लव लाइफ. बहुत ऑप्शंस आपको मिलेंगे आपकी लव लाइफ के अंदर, ठीक है? एंड मेरे को यहाँ पर दिख रहा है दैट Definitely somebody is coming into your life related to love. आपकी कोई wish fulfill होना, आपकी कोई manifestation reality में convert हो जाना, वो मुझे दिख रहा है आपके लिए, ठीक है? जैसे कुछ 5D से आप 3D में transform करके ले आओगे. That sort of a thing for you I'm seeing. Okay, let's see. और बाबा हमें क्या बताना चाहते हैं? Grace and gratitude. Okay. Through gratitude, joy expands. सो यहाँ पर जो लोग अपनी खुशी चाह रहे हैं, जो लाइफ के अंदर हैप्पीनेस चाह रहे हैं, यू नो, तो उनको बाबा बोल रहे हैं, इनफैक्ट सबको बाबा बोल रहे हैं यहाँ पर, दैट ग्रैटिट्यूड एक्सप्रेस करो. अगर आप जो भी अपनी लाइफ में लाना चाहते हो ना, स्टार्ट फीलिंग ग्रेटफुल एंड हैप्पी फॉर ऑलरेडी व्हाट यू हैव इन योर लाइफ. दिस इज द लॉ ऑफ एक्सपेंशन. व्हाटएवर यू कीप saying again and again, wherever your focus keeps going again and again, that thing will be drawn towards you, ठीक है? तो आपको और वो चीजें मिलेंगी. आप अगर प्यार चाहते हो, so say I love myself, everyone loves me, I am so lovable. ऐसी चीजें बोलो. अगर आप अपनी लाइफ में हैप्पीनेस चाहते हो, से आई एम सो हैप्पी. चाहे हो नहीं हो, बट जब आप रोज इस चीजों को रिपीट करोगे, आप अल्टीमेटली अट्रैक्ट करोगे इन चीजों को. तो ग्रैटिट्यूड इज वेरी इंपॉर्टेंट. भगवान की ग्रेस देखो, कृपा देखो, किन चीजों पे ऑलरेडी हो चुकी है आपकी जिंदगी के अंदर. आप लोगों की लाइफ में ग्रेस है भगवान की, उसको एक्नॉलेज करो, ठीक है? जो है उसको एक्नॉलेज करो. सिक्स ऑफ कीज, ब्यूटिफुल कार्ड, ब्यूटिफुल. You know, in one of my previous readings, this card came out, and it's very rare that aise readings mein card repeat hota hai. You guys can go and see my previous readings as well. I'm sure you will have messages for you. And this is specially of that those people jo apne upar work kar rahe hain, apne aap ko sculpt kar rahe hain. Agar aapne wo reading dekhi aur yehi group choose kiya tha, to aap samajh jaoge ye aap logo ki reading hai. ठीक है? एंड मेरे को दिख रहा है आप लोग एक्टिवली अपने ऊपर काम कर रहे हो, अपने इम्प्रूवमेंट पे, अपनी सेल्फ लव पे, अपनी हीलिंग पे, अपनी ट्रांसफॉर्मेशन पे, अपनी लाइफ में कुछ कर दिखाने के लिए, सक्सेस के लिए. दैट इज व्हाट आई एम सीइंग फॉर यू. यू गाइज आर वेरी एक्टिवली वर्किंग ऑन योर सेल्फ. द प्रोजेक्ट इज यू. द सेंटर फोकस ऑफ योर पॉइंट इन योर लाइफ इज यू. एंड यू आर डूइंग दिस सो दैट आप अपनी लाइफ में और चीजें अट्रैक्ट कर सकते हो. ये करने से आपको खुशी मिले, या ये करने से आप में चेंज आए, वो देख के आपको हैप्पीनेस मिले, आपका रिलेशनशिप कहीं प्रोग्रेस हो जाए, आपकी हेल्थ इंप्रूव हो जाए, किसी पर्पस की वजह से कर रहे हो, ठीक है? दैट इज व्हाट आई एम सीइंग फॉर यू. बट येस, डेफिनेटली यू
are working towards you, and Baba says keep doing it. Just practice love and gratitude into your life with everything you're doing, and I'm seeing very, very beautiful transformations come into your life. Okay, let's see 5D level पे क्या चल रहा है आपके लिए, spiritual level पे क्या चल रहा है आप लोगों के लिए. ठीक है, fear. फियर चल रहा है आप लोगों के लिए. मुझे यहाँ पे कॉर्ड्स दिख रही है, आप लोगों की कॉर्ड्स अटैच्ड है पास्ट के साथ. ठीक है, हो सकता है हील कर रहे हो तो अपने शैडो वर्क, अपना शैडो वर्क ही कर रहे हो, या अपने कॉर्ड्स कट कर रहे हो पास्ट के साथ, अपनी नेगेटिविटीज को ओवरकम करने की कोशिश कर रहे हो, अपने लिमिटिंग थॉट पैटर्न्स एंड बिलीफ सिस्टम्स को ओवरकम करने की कोशिश कर रहे हो, विच इज़ वेरी गुड. इफ यू गाइज आर एक्टिवली वर्किंग टूवर्ड्स दिस, देन दैट्स एक्सलेंट. एंड यू गाइज कुड ऑल्सो बी सीइंग 11, 12, 1, 2, 2, 1, दैट सॉर्ट ऑफ थिंग. 1s एंड 2s के कॉम्बिनेशन आपको दिख सकते हैं, एंड स्पिरिट इज ट्राइंग टू कन्वे दिस थिंग टू यू, नीड टू ब्रिंग चेंज. 12 भी दिख सकता है आप लोगों को. ठीक है, तो आप लोगों को ये एनर्जी को जो है ना, यस, चेंज करना है. यूनिवर्स सपोर्ट करेगी एंड यू शुड बी डूइंग दैट. मेरे को कुछ बहुत टॉक्सिक टाइज दिख रहे हैं आपके पास्ट के साथ, उसको रिलीज करो. ठीक है, अगर कर रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं कर रहे हो तो ये आपका, इसको असाइनमेंट समझ के कर लेना जाकर. ठीक है, क्योंकि आपके लिए रीडिंग में बाबा ये बोलना चाह रहे हैं आपको, दैट डोंट बी ट्रैप्ड इन फियर ऑफ द पास्ट. ठीक है, डोंट लेट इट लिंगर ऑन एंड डोंट लेट इट कम फोर्थ टू वेयर इट इज राइट नाउ. यहाँ पर कुछ लोगों को एंसेस्ट्रल हीलिंग की भी जरूरत है, आपके आपके लीनियज में वो भी इशूज मुझे दिख रहे हैं, उसको भी क्लियर करो. अपने कार्मास, स्पेशली अपने एंसेस्टर्स से रिलेटेड कुछ अगर आपको लगता है इल कार्मास है, कुछ कर्सेस कैरी फॉरवर्ड कर रहे हैं, कुछ ईवल आई टाइप की कोई चीज अगर आपको फील होती है, प्लीज वर्क टूवर्ड्स दैट. मेरे को स्ट्रेस, डिप्रेशन, एंजाइटी, ईवल आई भी यहाँ पे फील हो रहा है, कुछ नेगेटिव एनर्जीज है. दैट्स वाई हीलिंग इज सो स्ट्रांग, डेफिनेटली तभी हीलिंग इतनी स्ट्रांग है. तो आप आराम से ओवरकम कर सकते हो चीजें, मुझे वो कोई इशू नहीं दिख रहा है, बट डेफिनेटली करने की जरूरत है. ठीक है, दैट इज व्हाट आई एम सीइंग फॉर यू. ऑल राइट, लेट्स सी वन मोर कार्ड, व्हाट इज हैपनिंग इन द 5D फॉर यू. ट्रांसपोर्टेशन, आप मूव कर रहे हो, आप कहीं से निकल के कहीं जा रहे हो, एक सिचुएशन से निकलकर आप नेक्स्ट सिचुएशन के अंदर सोर इन कर रहे हो. यूर लाइक यू नो, यूर सोरिंग हाई, डेफिनेटली आई एम सीइंग दैट फॉर यू. ओके, एंड ऑन अ 5D लेवल आप ऑलरेडी निकल चुके हो, ऑन अ 5D लेवल ये चेंज ऑलरेडी शुरू हो चुका है, एंड इसलिए आपको फिजिकैलिटी में भी, आपको 3D वर्ल्ड में भी अपने अंदर इतने चेंजेस आपको दिख रहे होंगे. सो बाबा इज सेइंग दिस टू यू, वर्क टूवर्ड्स इट, प्रोसेस शुरू हो चुका है, लेकिन आपके कॉन्शियसनेस में आकर उस चीज के लिए वर्क आप लोगों को करने की जरूरत है. ठीक है, आपके 5D लेवल पर आप ऑलरेडी निकल चुके हो अपनी जर्नी पर, दैट्स व्हाट आई एम सीइंग फॉर यू. ओके, चलिए अब देखते हैं दैट व्हाट ब्लेसिंग्स आर कमिंग इनटू योर लाइफ. ओके, लेट्स सी ब्लेसिंग्स. वाओ, यू हैव द 4th चक्रा, आर्कएंजल राफेल. राफेल कम्स इन when you need to open your heart chakra, when you need healing in your life, when you need relationships, good relationships to come into your life, when you need healing from the past toxic relationships. So ye mujhe dikh raha, Archangel Raphael is working with you. Aapko green energy feel ho sakti hai, aap ekdam green light dekho, all of a sudden aapko Archangel Raphael se connected cheeze dikhni shuru ho jaye, unka naam dikhna shuru ho jaye, green feather bhi ho sakta hai, green orbs of light aapko ekdam se dikhe, aapko green color bahut zyada draw kare, aapka man kare, to ye definitely aap Archangel Raphael ki energy se connected ho, wo aapke sath work kar rahe hai. मुझे आप लोगों को एकदम से कहीं पेन भी होता होगा बॉडी के अंदर, आई एम सीइंग दैट फॉर यू. जैसे एकदम से आपको कोई शूटिंग पेन्स होते होंगे, एकदम से किसी जॉइंट में, एकदम से अपने हार्ट चक्रा में, एकदम से किसी जगह आपको एकदम से पेन शूट होता होगा. आपका जैसे इमोशनल पेन जो है ना, वो कहीं ना कहीं आपकी फिजिकल बॉडी में मैनिफेस्ट होता है, यानी कि ऑल ऑफ अ सडन स्टमक स्टार्ट्स हर्टिंग अ लॉट, all of a sudden your heart chakra starts paining a lot, all of a sudden your back starts paining a lot. Okay, you must be getting that sudden pain, so that is your blockages getting manifested in the physical, and healing is definitely required for this, otherwise this can affect you physically also. Okay, so you need to do that. health hai na yahan pe problem, is wajah se bhi ho sakti hai aap logo ki. theek hai,
तो अपने इमोशनल ट्रॉमाज अपनी चीजों पे वर्क करो. दिस लॉट ऑफ बैगेज यू गाइज आर कैरिंग, आई एम सीइंग दैट फॉर यू. ओके, लॉट ऑफ बैगेज यू आर कैरिंग फ्रॉम द पास्ट एनर्जीज, लॉट ऑफ फियरफुल एनर्जी. ओके, सोलर प्लेक्सस चक्रा कुड हैव इशूज, मेजर इशूज, आई एम सीइंग दैट फॉर यू गाइज ऑल्सो. यू गाइज वॉन्ट टू have a lot of abundance, a lot of fame into your life, a lot of success, but you're scared about the same also in your life, whether you'll have it or not, because past could have been very different for you. तो कोई बात नहीं, डोंट नथिंग टू वरी. यू गाइज कैन वर्क ऑन ऑल दीज थिंग्स इन योर लाइफ एंड डेफिनेटली गेट बैलेंस. बैलेंस आ जाएगा आपकी लाइफ के अंदर जब वर्क करना शुरू करोगे. दैट्स वॉट दिस रीडिंग इज अबाउट, दैट्स वॉट बाबा वॉन्ट्स टू टेल यू, राइट? एंड लेट्स सी, और देखते हैं क्या ब्लेसिंग आ रही है आपकी जिंदगी में. सो आर्कएंजल राफेल की ब्लेसिंग्स एक्टिव हो रही है आपकी जिंदगी में. सो दैट इज गोइंग टू चेंज, ब्रिंग अ चेंज इन योर हीलिंग, ब्रिंग अ चेंज इन योर हेल्थ, ब्रिंग अ चेंज इन टू योर लव लाइफ एंड योर रिलेशनशिप्स, डेफिनेटली. ओके, ओ माई गॉड, वी हैव ऑब्स्टिकल्स एंड चैलेंज. नंबर फाइव एनर्जी, डेफिनेटली ब्लेसिंग के अंदर ऑब्स्टिकल्स एंड चैलेंज. तो आप जो ऑब्स्टिकल्स फेस कर रहे हो, आप जो चैलेंजेस फेस कर रहे हो, ये चेंज होने वाला है आपकी लाइफ के अंदर. थिंग्स विल नॉट रिमेन दिस वे. यू गाइज कुड बी सीइंग अ लॉट ऑफ नंबर 555 ऑल्सो. एंड मेरे को आप लोगों के लिए आपको क्रोज भी बहुत ज्यादा दिख सकते हैं. क्रोज स्पिरिट बहुत एक्टिव दिख रहा है मुझे आप लोगों की लाइफ के अंदर. कैट्स भी दिख सकती है, कैट्स आई एम सीइंग फॉर यू. स्टार्स, सीइंग लॉट ऑफ स्टार्स, सीइंग लीव्स, जो पत्ते होते हैं. ओके, दैट सॉर्ट ऑफ लीव्स आई एम सीइंग फॉर यू. ओके, या दीज आर साइंस फॉर यू आई एम गेटिंग. एंड definitely you're going to overcome these obstacles, that's what I'm seeing for you. You're going to overcome these challenges, move ahead in your life, take the next step. It's going to happen with your spirituality and with your healing. Okay, so get indulged in that and you'll get your path ahead, you'll get that free space to move forward. Okay, let's see what is your true potential. So I asked Baba that please help me to know what is the true potential of group number 4 so that they can see this and know that this is what they can achieve and this is where they can head. Okay, wow, you have green Tara coming for you. Wow, ultimate. So ask others including me to help you instead of trying to do everything by yourself. So guys, if you're struggling with your healing, if you're struggling with how to proceed, how to move ahead, or you're feeling like there's too much that you're holding on and you don't know how to release, how to let go, how to work it out, things could just be too much for you at the moment. So please ask Green Tara to step in and to help you as a guide. And what is your true potential? You can actually be someone like her. She's the goddess of compassion. She helps people overcome obstacles, रिमूव ऑब्स्टिकल्स अपनी जिंदगी के अंदर और फिर आगे कैसे बढ़ते हैं. ग्रीन तारा माँ हमें सिखाती है एंड ब्लेसिंग्स देती है. तो आप एक ऐसे इंसान हो सकते हो जो आपका पोटेंशियल क्या है, जिंदगी के हर एक ऑब्स्टिकल से बाहर निकलकर अपना ट्रू सेल्फ, अपना ये स्टार बाहर लेकर आना, अपना ये साइड बाहर लेकर आना जहां पर सब आपको इस फॉर्म में देखे. यू आर, दिस इज योर ट्रू पोटेंशियल. यू कैन अचीव दिस इन योर लाइफ. ओके, सो प्लीज डोंट होल्ड बैक एंड वर्क टूवर्ड्स इट. दैट्स व्हाट आई विल टेल यू. एंड स्टार्ट वर्किंग विद ग्रीन तारा मां. स्टार्ट चैंटिंग हर मंत्र ऑल्सो. ओम तारे तू तारे तूरे सोहा. ओके, स्टार्ट डूइंग दिस मंत्र चैंटिंग. स्पेशली कोई अगर ऑब्स्टिकल है आपकी लाइफ के अंदर ना, तो उस ऑब्स्टिकल को एक पेपर पे लिखो और ग्रीन तारा माँ के सामने रखो. ठीक है, यू कैन हैव अ पिक्चर ऑफ हर. अलग से जाकर ग्रीन तारा माँ से उनके सामने बैठ के कनेक्ट करो और अपना इंटेंशन सेट करो कि एज आई चैंट दिस मंत्रा ये ऑब्स्टिकल मेरा हट जाएगा. सो से ओम तारे तू तारे तूरे सोहा. ओके, स्टार्ट चैंटिंग एंड स्टार्ट फोकसिंग ऑन हर एनर्जीज. शी विल रिमूव ऑब्स्टिकल्स फ्रॉम यू. शी इज योर, शी इज टेलिंग हर सेल्फ कि मैं आपको हेल्प करूंगी. सो गो एंड आस्क हर फॉर योर हेल्प. शी वॉन्ट्स टू स्टेप इन एट दिस मोमेंट एज योर स्पिरिट गाइड. ओके, ऑल राइट, लेट्स सी बाबा आपको क्या बताना चाहते हैं, क्या गाइडेंस देना चाहते हैं आप लोगों को.
सरेंडर टू द ब्यूटी ऑफ द नेचुरल वर्ल्ड. आप लोगों के लिए नेचुरल वर्ल्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, मुझे वो तो दिख ही रहा है. टेक अ रिलैक्सिंग ब्रेक एंड स्पेंड टाइम इन नेचर. रिप्लेनिश योर सेल्फ बाय फीलिंग द ब्यूटी ऑफ द एक्सटेसी देयर. गो नियर वाटर बॉडीज, गो नियर प्लांट्स, गो नियर फ्लावर्स, फॉरेस्ट, टेक अ वॉक, गो फॉर अ वॉक योर सेल्फ, गो फॉर अ रिट्रीट इफ यू गाइज कैन. यू गाइज नीड अ रिट्रीट, यू गाइज नीड सम टाइम ऑफ फ्रॉम योर लाइफ. योर लाइफ कुड बी वेरी हेक्टिक, यू गाइज कुड बी वर्किंग अलॉट, ओवरवर्कड हो सकते हो बहुत ज्यादा. तो आपको कहीं ना नेचर से कनेक्ट करने की जरूरत है, एलिमेंट्स से कनेक्ट करने की जरूरत है, ताकि वो आपको रिप्लेनिश करे दोबारा से, आपकी एनर्जीज को दोबारा रिफिल कर दे. ठीक है, सो बाबा आपको ये बोल रहे, ये करो जाकर. ऑल राइट, एंड दिस इज योर मास्टर कार्ड. ठीक है, बाबा की तरफ से मास्टर कार्ड है आपका. देखते हैं आपके लिए क्या बाबा बोलना चाहते हैं. द फूल, डू नॉट बी फूल्ड बाय फॉल्स गुरुज, ट्रस्ट इन बाबा. माई गॉड, सच अ यूनिक मैसेज गाइज. ओके, इस ग्रुप में हो सकता है आप लोग जो है ना, आपको गाइड किया जा रहा है. आप लोग जिस तरीके के लोगों से जुड़े हुए हो या जिन लोगों को फॉलो कर रहे हो, नॉट एवरीबडी इज ऑथेंटिक देयर. ओके, प्लीज डू नॉट बी फूल्ड बाय फॉल्स गुरुज. किसी के लिए बहुत डायरेक्ट मैसेज है. जैसे आप लोग हो सकता है, ओके वेट लिसन गाइज, अगर मेरे फोर्थ ग्रुप में लोग यहाँ पे कुछ स्पेल्स वगैरह की चीजें कर रहे हैं या इस तरीके की चीजों से जुड़ रहे हैं जाने अनजाने में, मत करना, डोंट डू ऑल दिस. ठीक है, अगर आपको इंट्यूशनली फील करो कि आप जिससे कनेक्टेड हो क्या वो सही एनर्जीज है, बिकॉज यहाँ पर मुझे दिख रहा है कि सम थिंग्स दैट यू आर डूइंग और सम पीपल यू आर कनेक्टेड टू आर नॉट ऑथेंटिक, आर नॉट रियल, आर नॉट जेन्युइन. सो प्लीज डोंट बी फूल्ड बाय फॉल्स पीपल, बाय फॉल्स गुरुज और बाय सम रिचुअल्स दैट आर नॉट गुड फॉर यू. ओके, दैट कैन क्रिएट एन इल इफेक्ट इन योर लाइफ. आप कर अच्छे इंटेंशन से ही रहे होगे, बट जो आप कर रहे हो वो चीजें हो सकता है सही नहीं हो. प्लीज गेट प्रॉपर गाइडेंस अबाउट इट एंड ट्रस्ट इन बाबा. ट्रस्ट इन बाबा, ट्रस्ट इन विच एवर हायर पावर यू बिलीव, बट प्लीज स्टे अवे. अगर ऐसा कोई भी चीज आप कर रहे हो, मुझे बहुत स्ट्रांग मैसेज यहाँ पर आ रहा है, किसी तरीके का नेगेटिव मैजिक या स्पेल या किसी तरीके को किसी को बांध के कुछ लेकर आना अपनी लाइफ के अंदर, अगर आप लोग कुछ भी ऐसी चीजों से एसोसिएटेड हो या फिर आप लोगों को किसी गुरु को बहुत ज्यादा मानते हो, फॉलो करते हो, पहले अच्छे से उनके बारे में जान लो, सब कुछ पता करके फिर उन पे ब्लाइंड फेथ रखना या यू नो वो चीज रखना. प्लीज यूज योर स्किल्स, योर नॉलेज, बिकॉज दिस इज अ वेरी यूनिक मैसेज दैट्स कम अप एंड बाबा वॉन्ट्स टू गिव यू दैट. ओके, सो ट्रस्ट इन बाबा, ट्रस्ट इन द हायर पावर्स, प्लीज स्टे अवे फ्रॉम ऑल दीज थिंग्स, दैट्स द मैसेज फॉर यू. ओके, नाउ लेट्स सी हाउ डज बाबा वॉन्ट टू कनेक्ट टू यू एंड हाउ कैन यू कनेक्ट टू बाबा. दिस इज जस्ट वन शिट आई विल बी पिकिंग, बट अ वेरी पावरफुल वे कि बाबा आपसे कनेक्ट करना चाहते हैं एंड आप भी उनसे कनेक्ट कर सकते हो. ठीक है, श्रद्धा, माई गॉड, यू हैव श्रद्धा. ओके, सो श्रद्धा, आई एम फीलिंग लाइक पिकिंग अप वन मोर फॉर यू. आई जस्ट पिक अप वन मोर फॉर यू. आई डोंट नो, जस्ट Baba, what do you want to tell group number 4? How can they connect to you? Shady. गाइज, एम फीलिंग फॉर यू. जहाँ पर जैसे आप लोग ना कोई जगह जा रहे हो या किसी लोगों से कनेक्टेड हो या किसी गुरु बाबा किसी स्थान किसी आइडिया से कनेक्टेड हो, विच इज नॉट इन योर बेस्ट इंटरेस्ट, यू नीड टू रीवैल्यूएट थिंग्स, यू नीड टू चेक थिंग्स अगेन. ओके, एंड आप लोग ना अगर हो सके गो टू शिरडी, गो टू दिस प्लेस, दैट दिस प्लेस इज लाइक अ कॉलिंग टू यू. ठीक है, आपको ये जगह आपको बाबा जैसे बुलाएंगे एंड आप वहां जाना. यू गो देर एंड गो विद योर फेथ. आई नो आप अपनी जिंदगी को सिर्फ ठीक करना चाहते हो, आपके कोई इल इंटेंशंस नहीं है, तो उसके लिए बाबा जैसे आपको शिरडी बुला रहे, दिस इज अ मैसेज दैट्स कमिंग फॉर यू, दैट हैव फेथ इन बाबा, हैव होप इन बाबा एंड गो देर. सम मिरिकल सॉर्ट ऑफ अ थिंग विल हैपन इन योर लाइफ, दैट्स व्हाट आई एम सीइंग फॉर यू. किसी तरीके का मिरिकल होना आप लोगों के लिए, वो मुझे दिख रहा है आप लोगों के लिए. ठीक है, डू दैट. इफ यू गाइज कैन टेक अ ब्रेक एंड गो टू शिरडी, डेफिनेटली कुछ है आपके लिए. मुझे एक आप लोगों के लिए जैसे कॉलिंग आ रही है, लाइक बाबा इज टेलिंग मी टू टेल यू, गो देर, समथिंग विल हैपन देर फॉर यू, सम मिरिकल विल हैपन देर फॉर यू, लाइक दैट. ओके, समथिंग बाबा वॉन्ट्स टू डू फॉर यू, समथिंग ही वॉन्ट्स यू टू कनेक्ट विद, बट ही वॉन्ट्स यू टू हैव फेथ, फेथ ही वॉन्ट्स यू टू हैव, डिवोशन ही वॉन्ट्स यू टू हैव इन योर लाइफ. ओके, डेफिनेटली डोंट लूज आउट ऑन दैट, वो नहीं लूज करना आपको किसी भी एस्पेक्ट में अपनी जिंदगी के अंदर. ठीक है,
सो दैट वॉज योर रीडिंग ग्रुप नंबर 4. कैसी लगे जरूर बताना. पहले ओम साई राम कमेंट करना, उसके बाद जो भी लिखना चाहते हो यू कैन राइट इट. इट विल रीच मी. आई विल बी रीडिंग ऑल योर कमेंट्स. थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग इन. आई होप आपके सारे काम बने. आई होप आप अपने पैटर्न्स को समझो, इस पर वर्क करो एंड अच्छे से इससे बाहर निकल जाओ. ठीक है. सो आई लव ऑल ऑफ यू गाइज. आई विल सी यू नेक्स्ट टाइम.